So is the screen visible? Can somebody just tell me on the chat? All right. Thanks. Okay, guys, so I'll just start with the session. So hello everybody. Welcome to Open Source Workshop by DSE VJTI. I'm Jaywanti Dhoke, and in today's first session, we are gonna start with the introduction to Open Source Workshop, right? So after attending this session, you're gonna have a general and basic idea about open source contribution, open source softwares, and everything about open source. Right, so let's get started. And whatever queries or whatever doubts or whatever it is, y'all can just put it on the chat. So I'll just see. Yeah, right. All right, guys, so let's get started. So here we speak about the agendas of this session. So the first thing what we are going to learn about is what is open source contribution and open source softwares. So then we'll come on how to choose projects for open source contribution, and then we'll be discussing whether the contribution to open source is only through coding or how it is, right? So generally the idea is it's fun to contribute to open source projects, but when you're a beginner, you don't know where to start or what to do and where to begin and everything. So it becomes a bit intimidating and difficult, right? So the breakthrough of these issues can be sorted out by getting complete idea and clear idea about open source contributions, platforms used, like what we are going to use is GitHub, and the tools what we are going to be using is Git and the Visual Studio Code. That's optional, right? So let's go to the next slide. Right. So there comes our first agenda. So that is what is open source contribution or open source softwares. So in order to understand open source contribution, there are two terms what we have to first understand. So first is open source, and the second is open source softwares. Right. So open source refers to something people can modify and share because it's publicly accessible. So that something can be your software project, your software idea, documentation, or anything, whatever you put it on the GitHub and make it publicly accessible. Right. So the open source software is some is soft other softwares with some source codes that anyone can inspect, modify, and enhance. Right. So you have a software, you're putting it on GitHub, you're making it publicly accessible, and you want that people should come and inspect, modify, design, and enhance it to their best level. Right. So some of the examples of open source softwares are LibreOffice and GNU image manipulations. Like this is extra, but what is the antonym for open source softwares? It's closed source softwares. That's proprietary softwares, right? So let's take an example. So say you've got a software project or software idea, and with some source code, and you put it up on GitHub and you make it publicly accessible, right? Eventually you want that the developers across the globe should contribute, should come forward and should modify the code, enhance it, develop it, and everything, so that your software is completely enhanced and modified to the most innovative way, and that too with the brains of various developers. So that's the complete concept of open source contribution, right? So whenever you are you want that your software should be contributed to open source, it's always released under license like MIT, BSD, and etc. So that it's truly open to open source, so that okay, these projects or these repositories, these softwares are open to open source contribution, right? So now let's go to the next slide. So here we have criteria for open source. So it's a bit self-explanatory, like open as in free. Obviously, कोई पैसा नहीं लेने वाला, कोई फीस नहीं है. You can come and you can contribute आराम से, कोई प्रॉब्लम नहीं है, right? The second is open as in access. So obviously, it's very much accessible. Anybody can come and access. Open as in modify. You want to modify certain code, you want to modify certain design or anything, you can come and modify for that too. Open for anyone, anywhere.
So you live in some remote place and still you can contribute. Yes, you can go ahead with it, right? So open for reuse. You want to reuse a certain software. You want to develop it again and you want to enhance it to your best level. So you can do that too, right? So let's go to the next slide. Okay, so why contributing is important, right? This is a very important part. So the first point is real world software development experience. So pata, like obviously school se leke college tak, you know, we are doing some chintu pintu projects and we feel okay, we are doing something big, but that's not big obviously. But you know after doing those projects hum logon ko ek real world software development experience nahi mil sakta. For that you have to step out, you have to, you know, you need to connect to various people, you need to access those projects and, you know, talk to various people from similar backgrounds and make something powerful out of it. So iske liye you don't have to step out of your home, you can just do it at your home, you know, computer leke GitHub khol ke kar sakte ho, koi bhi GitHub platforms ya koi bhi platforms use karke tum log aaram se open source contribution kar sakte ho. So that platform, you know, that way is being provided by open source contribution. So that's why it's so important. The second point is community bonding. All right, so community bonding is obviously when you all are connecting to when you all are working with certain type of people, you're obviously connecting to a lot of peers from all over the world, all over the globe and everywhere. It's not just limited to your country itself. So, you know, eventually you have a community bonding itself, right? So that's what the second point is all about. Third is exposure. So contributing to open source can give you a broad idea on different topics and fields. You know, you're not just limited to a particular field or your topic. So you are having, you're completely getting exposed to variety of topics and ideas. So that's what the exposure is all about. So fourth is test your skills. Now, whenever you're contributing to any of the projects, whether you're coding or whether you're, you know, contributing through documentation or anything. So in a way, you're testing your skills. You're learning more about how to enhance your skills and everything. So that's what the fourth point is all about. And satisfaction, the last point, right? So, you know, when you see your first pull request, you know, that satisfaction, that self-satisfaction, that happiness, you know, it can't be explained. So that's only when you'll have your first pull request and you'll contribute something, right? So that's why satisfaction is so you're important, right? So let's go to the next slide. Okay, so here it's quite kind of very self-explanatory slide. There's a difference between freeware versus open source. So if you see freeware, it's free of cost, whereas even open source is free of cost. But the main difference is main question here is source code, can source code be publicly accessible? So in freeware, that's not possible, whereas in open source, it's possible, right? So that's why open source is more preferable, more opportunities and everything, right? Now let's go to the next slide. So here we come to our second agenda, how to choose a project. So whenever you want to contribute to any sort of open source projects, so you generally surf through various projects in GitHub repository. That's what everybody does, right? But how are you going to find or choose a repository which has the projects which is more relevant to you, right? That's a main question. So whenever you're doing that, you have to always consider three points. So first is stick to what you know, that is contribute to projects you're familiar with, right? So the so say you go through some repository and you see that there are some web development projects and machine learning projects. So but the thing is, you're more familiar with web development related projects, topics, languages and etc. as compared to machine learning algorithms and stuff. So it will be always preferable, like it will be more preferable for you to contribute to web development projects over machine learning projects. So that's what sticking to what you know means, right? The second point to be considered is search the projects by languages, right? If you're proficient in say Python, then you search projects related to it where you can actively participate, where you can code, where you can understand what sort of code is going on, or whatever. You can even contribute your code or your idea or whatever it is. So that gets easier, right? So the third point is trending.
So if you just go through various projects on GitHub, and you'll generally see a trending sign, which indicates whether a particular project repository is trending or not. Right? So that trending sign is very much similar to heartbeat rate pulse sign. Like if it's not trending at all, it's not a hot project. So it will be a completely straight line. Whereas if it's trending, so then you are going to see some curves out there. So that means it's trending, right? So eventually the idea is if you contribute to a trending project, it would benefit you to stay up to date with respect to learning new technologies, new ideas, and connecting with developers with new skills, right? So that's the concept of trending. So eventually it's written here also, align yourself with hot projects, making you stand out so that making you stand out by acquiring in-demand skills. So that's what the trending point is all about. So these are the three points you need to consider when you choose your project, right? So now let's go to the next slide. Okay, so here we are on our third agenda, that is open source contribution. Okay, is open source contribution all about coding? Right, so that's a question what everybody has. Not everybody is proficient in coding and all. So for them, the answer is big no. Yeah, contribution to your favorite open source project may not involve coding at all, or debugging or optimization of codes or anything related to codes or anything like that. So basically, there you can contribute in n number of ways. Like you can just see here, like you can contribute through answering questions, bug codes, blog posts, business development, project management, documentations, ideas, planning, school security. Like you can just go on and on, right? So you can just see this list and decide upon what you want to contribute on, right? So let's go to the next slide now. Right, so here we are on the last part of our session. So if you want to contribute, improve your coding skills, learn something new, get mentorship from peers, or connecting to a network of developers, then please go ahead and surely contribute to open source. You know, that's the best platform where you learn all these things, right? So the question here is, where can you contribute? So there's a list provided here, like you can see. So here it's GSOC, that is Google Summer of Code, Hacktoberfest, something what is going on now, like in the month of October, Mozilla, OpenStack, Wikipedia, if you're interested in content documentation and everything, blah, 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 Bitbucket, SourceForge, and everything. So eventually, actually, this part of the session is going to be covered more in details in later session of these workshops. So I would just say do tune up for later sessions where you'll be learning more about GitHub and Git commands and tools and how to use it and everything. So believe me, it's going to be really fun. And like if you all have any queries or doubts, you all can just put it on the chat. Okay, do you all have any queries? All right, so that's it. All right. So that's all for the first session, guys. Thank you so much. So we'll be looking out for the next sessions. Thank you so much, guys. Palak, I'm done, right? Yes. Nikita will be going next. Yeah, I'll share the screen. So hello everyone, this is Nikita Masand. So I hope everyone is able to see my screen, right? Yeah, so let's move ahead. So what I'll be taking is, okay.
So this will be the topic that we'll be going to cover. It's called as understanding working, staging and repository areas in Git and undoing changes in these areas. If this topic is like not, it doesn't seem to be very easy from the name, I'll try my best that it becomes very simple to understand. So the agenda is going to be, we are going to understand the three areas that are working area, staging area and local and remote repository. If we are very thorough with all these three areas, we understand what these three areas are doing, that then honestly speaking, this session is over. Everything that will follow after that will be very easy for you all. So these three areas, we'll understand what are they, that's it. And then after that, we'll be doing a hands-on project. And we'll be like, these are some of the commands that we'll be operating on. So what we will take away from this session will be, so you can see here, like it's very clear, when you messed up a commit, when you messed up your code and you try to undo your changes, okay? So what I am trying to say is, suppose I made some mistake in my code and I want to get back the previous code. These are the few commands available to me, which command should I use, right? So in order to decide that I should use reset, revert or checkout, it's very important for all of us to understand these areas, like which area I am exactly in. So don't worry, these are just the terminologies. I'll try my best that we are very clear after this. So the takeaway from this session will be only this, that if you have made some mistake in your repository, what command you will use to make sure that everything works fine. You are not scared of these things the next time, right? So we'll move ahead. So I'm trying, since this is an online session, I'm trying to make it a bit interactive. So, okay. So can you I hope everyone has done the commands like git add, git commit, git push. I think it was covered in the 10:30 session. So you all must have done git add once, git commit, git push. So can you all tell me, does anyone know what exactly happens when you do git add? What happens when you do the next step? What's actually happening with the git repository? So I'm waiting for the chat messages if I can get any. Or we'll move, no worries. This meet is meant to give the answer to these questions. Now I know how tough it would be for teachers to, when they ask questions and it becomes, okay, someone told me. Add means we are ready to commit. Okay, but okay, got it, Naveen. So git add updates changed files with files in staging area. Okay. So someone knows staging area already here. That's great. So, okay. And one more question is, okay, actually saves the changes. Okay, cool. I'll take your answers. Then if anyone who didn't understand these questions, don't worry. The next few slides are on this only. So we will cover that, not to worry. I just wanted to know how many people know this. The second, okay, I'll consider this question now before all these questions. Every one of us do this, we do add and then we do commit. So why can't we directly commit? I'm doing git add dot and then I'm doing git commit dash m. So why can't we directly commit anything? What is the need to add? I'll give you a terminology here. So okay, suppose you have a transport business and you need to deliver laptop plus charger, both of them together. You can't deliver only the laptop or only the charger because of the cost issues, and you need to track actually ki laptop or charger dono saath mein hi jaane chahiye. Matlab you want this kyunki wo ek it is a one combined function that you have to perform ki laptop or charger dono mujhe saath mein bhejne hai, and you have a transport business. Okay, so if suppose your laptop is ready but your charger is not yet ready, it has some issues, there are some power watt issues or something, so your laptop is ready. So abhi tum log laptop ko aisa consider karo ki tum log usko directly agar commit kar diya, commit matlab directly tumne usko deliver kar diya aur fir baad mein charger bana, aap log charger ko baad mein commit kar rahe ho. So isse acha hai ki beech mein main godown rakhu
उसमें मैं लैपटॉप बन गया लैपटॉप को लाके रख दूं, फिर चार्जर बन गया चार्जर को लाके रख दूं, फिर दोनों चीजों को मैं साथ में डिलीवर करूं. सो यू नो दिस एड फर्स्ट व्हाट दिस एड विल डू, एक गोडाम है मेरे गिट की रिपोजिटरी में, जो जो छोटे छोटे मेरे फीचर्स बनते जाते हैं मैं उसको स्टेजिंग एरिया में डालती जाती हूँ. एंड देन फिर कमिट मतलब क्या, फिर मैं उस देन इट मींस कि वो जो मेरी फंक्शनैलिटी है ना जो मैंने छोटे छोटे फीचर्स से बनाई, नाउ इट्स रेडी एंड आई कैन डिलीवर दिस, आई कैन कमिट दिस. सो आई होप द टर्मिनोलॉजी वॉज वेरी क्लियर दैट वाई डू वी एड फर्स्ट इंस्टेड ऑफ कमिटिंग. सो आई रिपीट इट कि एड विल यू नो स्टोर स्मॉल स्मॉल चेंजेस एंड स्मॉल स्मॉल, एक मेरा कमिट विल बी अ वेरी लॉजिकल फंक्शनैलिटी. अब उसके भी अंदर के जो छोटी छोटी चीजें हैं जो जो रेडी होती जाती है मैं उनको गोडाम में स्टोर करती जाती हूँ एंड देन आई कमिट दैट. ओके सो आई होप द क्वेश्चन फोर वॉज द आंसर टू क्वेश्चन फोर, यू ऑल गॉट द आंसर टू क्वेश्चन फोर. फॉर दीज क्वेश्चन वी विल ट्राई टू डाइव इन द नेक्स्ट स्लाइड्स. आई विल सी द चैट सेक्शन इफ एनी वन हैज एनी डाउट्स. Okay, cool. So we'll move ahead. I'll present it. Yeah. So we'll be doing hands-on. Ye sirf, you know, this is just a visual representation of what happens. Abhi everyone writes their code in a Visual Studio Code or any editor. So whatever is with you, like whatever you write right now, it is in the working area of the Git. Okay, so these are the suppose this is your hello.py file and you have written this program. This is in your working area, staging area or Git repository में अभी तक हमने कुछ भी नहीं डाला है, ठीक है? So after this, अगर मैंने Git add, I told you all, like बहुत लोगों ने answer भी staging area समझाना, it's like a godown. You store your things. जैसे जैसे होता जाता है, you store them in the staging area. So suppose ये मेरी छोटी सी functionality है जो हो गई. So I add the changes in the code in the working directory to the staging area. So जैसे ही मैं git add करती हूँ, जो भी अभी यहाँ पे इधर जो भी था, it will get transferred to this working area, or sorry, staging area. And then when I do git commit dash m, like m is for message. So whenever I commit, वो staging area से git repository में चला जाता है. अभी all of these, you know, all these three boxes you see, ये सब हमारे पास होता है. Like कोई और बाहर का जो है वो नहीं देख सकता. मैंने commits भी किए ना, वो कोई और नहीं देख सकता unless मैं push नहीं करती हूँ. अभी मैं जब push करती हूँ ना, वो इसके slide के बाहर समझ लो. जब भी मैं push करती हूँ ना, तो you can see अभी कोई भी एक repository में, अभी यहाँ पे suppose यहाँ पे मैंने कमिटिंग फेज वन फेज टू फेज थ्री, अभी मैंने यहाँ पे वो कमिट यहाँ पे था, बट जब मैंने पुश किया ना, तो वो ये गिट रिपोजिटरी, यू कैन से दिस इज अ लोकल रिपोजिटरी, फिर वो लोकल रिपोजिटरी से रिमोट, दिस इज द रिमोट रिपोजिटरी दैट इज अवेलेबल फॉर एवरीवन इन दिस एवरीवन यू नो टू सी. सो सब लोग देख सकते हैं व्हेन आई पुश इट. सो आई होप तुम लोग को भी थोड़ा थोड़ा, अभी हम प्रैक्टिकल करेंगे तो हमको एक्चुअली दिखेगा कि वर्किंग एरिया क्या है, स्टेजिंग एरिया क्या है, बट आई होप अभी के लिए इतना समझ रहा है कि वर्किंग एरिया में जो भी मैं अभी सपोज आई विल गिव यू एन एग्जांपल, यहाँ तक सपोज हो गया है एंड अभी मैंने यहाँ पे ना एक और कमेंट ऐड किया कि दिस इज अ न्यू कमेंट. सो व्हेन आई डू गिट ऐड ना, वो गिट क्या करेगा, ये पहले वाला जो ऑलरेडी गिट ऐड में कोड है और जो चेंज्ड कोड है, वो दोनों के बीच में डिफरेंस निकालेगा, तो बोलेगा अरे हाँ एक और नया कमेंट आ गया, तो मेरे को वो ऐड करना है अपने गोडाम में. सो यू कैन थिंक ऑफ दिस एज, अभी तक मैंने लैपटॉप को गोडाम में डाल दिया है, अभी मेरा चार्जर आएगा, मैंने यहाँ पे कमेंट लिखा दैट इज माय चार्जर, तो वो गोडाम में फिर से चार्जर भी आ जाएगा जैसे ही मैंने ऐड किया. फिर सिंस अभी मेरा पूरा पैकेज रेडी हो गया लैपटॉप प्लस चार्जर का, आई एम रेडी टू कमिट. सो वो कमिट मेरे ये गिट के लोकल रिपोजिटरी में आ जाएगा. फिर यहाँ पे जैसे ही आ गया ना वो कमिट, आफ्टर दिस आई नो दैट ओके मेरा एक कमिट रेडी हो गया, मतलब मेरे लोकल में सब कुछ है, लाइक एवरीथिंग इज फाइन. सो आफ्टर दिस जब भी मैं गिट पुश करती हूँ ना, अभी तक किस कोई नहीं देख सकता, यू नो आपके कमिट्स या कुछ भी कोई नहीं देख सकता, बट जैसे ही वंस दिस इज डन, आप लोगों का कमिट्स आगे पुश, मतलब जैसे ही पुश करते हैं ना हम लोग, सो अभी ये कमिटिंग फेज वन फेज टू फेज थ्री है, वो बाकी के लोगों को दिख सकता है, दीज आर योर कमिट्स सॉर्ट ऑफ लाइक दिस. ओके so I hope like is this very clear. अगर यहाँ पे छोटा सा भी doubt है ना, we will fix this because यही बस this is the only slide that you need to understand. So I hope that ये questions are also clear. What exactly happens when you do git add? So what is the answer to this? It will be कि working area जो मेरा editor है वहाँ, पहला तो question basic fundamental हमें ये समझना था add करने की need क्यों पड़ती है, I want to commit, right? So
आफ्टर दिस क्वेश्चंस जो थे कि एग्जैक्टली क्या होता है जब हम गिट ऐड करते हैं, सो आई टोल्ड यू ऑल, आई थिंक इट्स वेरी क्लियर. इफ इवन एनीवन इज लाइक 1% ऑफ द डाउट, प्लीज आस्क मी, सो वी विल देन, इफ नॉट देन वी विल मूव अहेड. पूरा सेशन अभी बस टाइम पास ही करेंगे हम, अगर ये सबको समझ गया डायग्राम तो. फिर हम लोग बस अभी हम लोग पता है ये सेशन में क्या करेंगे, हम लोग वर्किंग एरिया में ना कोई एक मिस्टेक कर देंगे कि अरे मेरे से गलती से मिस्टेक हो गई, और जो भी मतलब यहाँ पे कोड था मुझे वो फिर से यहाँ पे चाहिए, बिकॉज मैंने यहाँ पे मिस्टेक की, मुझे समझ ही नहीं आ रहा अब की क्या चालू है. तो मैं क्या करूंगी, अरे जो मैंने ऑलरेडी ऐड करके रखा एटलीस्ट उतना मैं वापस ले लेती हूँ एंड स्टार्ट फ्रॉम स्क्रैच. तो हम यहाँ पे एक मिस्टेक करेंगे और देखेंगे कि क्या कर सकते हैं. फिर हम स्टेजिंग एरिया में जब अभी सपोज मैंने कोई कोड को गिट ऐड कर दिया, पर फिर मुझे समझ आ रहे नहीं जो ऐड किया है ना मैंने कोड, वहां पे कुछ तो मिस्टेक है, मतलब आई एम नॉट गोइंग राइट देयर. तो मुझे लगेगा अरे जो ऐड कर दिया उसमें तो मिस्टेक हो गई, अभी मैं वो ऐड को फिर से कैसे मतलब क्या करूँ कि वो ऐड का जो कोड है वहां पे कुछ मिस्टेक नहीं हो पाए. सो ये करेंगे. एक हम वो देखेंगे कमिट कर दिया, अरे पर कमिट जो किया ना वो मुझे बाद, अभी फॉर एग्जाम्पल मैंने कमिट कर दिया कि वी डोंट हैव एग्जाम्स फ्रॉम टुमारो, लाइक वी नेवर हैव एग्जाम्स, ये चीज मैंने कमिट कर दी. बट फिर मुझे याद है अरे नहीं नहीं ये थोड़ा ज्यादा हो गया, वी हैव एग्जाम्स. तो अभी मैं वो कमिट को वापस कैसे लाइक अपने कोड में मेक श्योर करूँ कि वो जो कमिट चला गया वो मेरी मिस्टेक थी, हाउ डू आई अनडू दैट मिस्टेक. सो ये एक हम कमिट एरिया में देखेंगे. एंड एक पुश एरिया होगी वहां से, लाइक जो यहाँ पे मैंने कमिट कर दिया उसको मैं कैसे रिवर्ट बैक करूँ, मतलब अभी तो ये लोग भी देख सकते हैं कमिटिंग फेज वन. सपोज मैंने इसमें ना कुछ मिस्टेक कर दी है, व्हाट डू आई डू कि वो मिस्टेक मैं अंडू कर पाऊँ. तो हम अभी हर एक एरिया के अंदर जाके मिस्टेक जो जो किए वो अंडू करेंगे. सो इफ दिस डायग्राम इज क्लियर हम आगे बढ़ते हैं. दिस इज नॉट क्लियर, आई एम रेडी टू आंसर योर डाउट्स. सो डज एनी वन हैव क्वेश्चंस? So yes, once you you know, abhi remote. So this repository is actually, I have written git repository. It should have been git local repository. All of this is under my control. Iske baad jo aata hai na, wo hota hai git remote repository. As you said it correctly that it's not available remotely. But jaise hi main push karti hu na, then it goes to my git remote repository, and then it is available for others to see. Yeah. I hope Prathamesh I cleared your doubt. So if anyone has any doubts, I'll wait. If not, we'll move ahead because this is the only slide, you know, that was okay. I saw one comment. I guess once you perform these things, it will be perfectly clear. Yeah, correct, Sanika. So we'll move ahead with this. We'll perform the things right now. Okay. So everyone has their laptops and Git and everything ready. What we'll do, we will make a very small project and we will try to do mistakes in all of these areas and then we'll try to recover from them. Okay, so I'll move ahead. So let's move all of us, since it's not this, I'll try my best to, like, all the volunteers are here, you can ask the doubts, everyone will try to clear. So all of us will create a new repository and we can say it as undo changes demo. Cool. And then I'll make it private. You all can also, if you want, or that's fine as well, because it's a very small project. This is just for, you know, learning purpose. If you're making it for learning purpose, then fine. So I hope, like, we'll create this repository. And then this is the editor I have. You all can also, if you have any editor, that's fine. So what I'll do is I'll create a new project here. One second. I'll create a new project here, new folder here. It's called Undo Changes Demo Project. I hope everyone is going along with me. If everyone is stuck anywhere, let us know. All the volunteers are here. Okay, so what we'll do is I'll open this folder that I just created, Undo Changes Demo Project. And this is a very, abhi tak maine kuch bhi nahi kiya hai, abhi tak sirf project bana rahi hu main. Aur main isme ek undo demo, Python ka kuch relative, isme relation nahi hai, just do lines I'll use. So abhi tak sirf project banaya hai maine. Or I'll does it
after creating the repo, what we have to do, we wait, I'll go from scratch. Do we have to do it simultaneously? Yes, it would be better if you all do it simultaneously. It's not very hard to code. We just have to see what things are happening. After creating a new repo, what we have to do? Yeah, so Nayan, I'm doing that only. Like after creating a new repo, I have created a new folder in my local this laptop. It's undo changes. You can give any name you want. And then I have created a Python file and I'll write all my code here. So this is what you all have to do with me. I'll wait. We'll go slow. Anyone has any more doubts? Yeah, so I'll move ahead. So it's undo. So I'll just, you know, just to make sure that we are going along with the diagram. So I'll do it like in the way it's in the diagram, the variable names and all. So it's hello plus to greet. So abhi can anyone tell me ye jo area hai, matlab maine abhi, okay wait, sorry, first things first, hame git ko in ye repo abhi tak git init ye sab kuch kiya nahi hai, so hum log wo kar denge. Git init, I hope everyone knows what git init and all is, right? So I'm assuming we all know. And then hum log iska origin add kar denge, git remote add origin, that will, you can find that origin here. So it's shift insert and then done. So मैंने ये git repo को initialize तो कर दिया. I'll save this. So I hope सब लोग यहाँ तक पहुँचे क्या, so that we can move ahead. Oh please go a little slow. Okay sure. I'll wait rather and wait for your doubts. After creating a new repo, so we have to open an IDE. Nayan, I hope you have an IDE like Visual Studio or anything else would also do, Sublime or anything else. If you don't, let me know. I'll tell you to open a text file instead. But can you please show the Python code? Yeah, sure. I'll just paste it. It's very simple. I've created a variable called toGreets and it will be hello readers. It's this way. Okay. And I'll go a little slow. Yeah, sure. Is code blocks okay? I am not that good with code blocks. Like I don't know if you can write your Python code there. You can, you know, code will not matter. You can write your C++ code as well. That's fine. So does anyone know, like, we can write Python code in code blocks? I don't know. I think it's for C++, no? We can. Rakesh says okay. Rakesh. Actually, I should have pasted it here as well. You know, Python, ek kaam karo. If you all don't have Python, do one thing. Ek text file bana do. Text file to bana sakte ho na. Udhar kya likho? Text file ka naam undo demo.txt de do. Aur is ye code, matlab ye code nahi. Isko just ek text file samajh lo aur ye paste kar lo. Itna confusion rakhte hi nahi hai. Theek hai? Maine Python isliye socha tha ki thoda logon ko samjhegi cheez hai. Ek text file bana do jinko bhi Python ka ye nahi hai access. Create a text file, call it undodemo.txt and ye wala cheez udhar paste kar do, that's it, theek hai? But I hope tumko ye samajh raha hai ki ye Python ka code humne bas aisa, it's very simple, you know, ki toGreet readers hai, actually viewers hona chahiye tha. Can you repeat the git instructions that you perform now? Yeah, Maitri. So first of all, I'll not repeat, I'll try ki tum log hi try karo, because agar tum log ye kar sakte ho to achhi baat hai. पहले मैंने git init किया, जिससे मैंने पूरी रिपोजिटरी को इनिशियलाइज किया कि अरे ये मेरी यहाँ पे मैं git का जो भी फंक्शंस है, जो भी चीजें वो परफॉर्म करने वाली हूँ. सो आई यूज्ड git init एंड देन व्हाट आई डिड वाज कि अभी ये जो प्रोजेक्ट है मेरे लोकल पे, उसको कैसे पता चलेगा कि मुझे इसके साथ सिंक करना है जो मैंने गिटअप पे अपना रिपोजिटरी बनाया. तो उसके लिए व्हाट आई डिड वाज, इसको मैं ओरिजिन पकड़ूंगी, तो मैं उसको बोलूंगी कि git अपने रिमोट, याद है मैंने रिमोट रिपोजिटरी बताया था वो डायग्राम में, कि देयर इज समथिंग कॉल्ड एज रिमोट रिपोजिटरी यहाँ पे. सो ये जो है वो, लाइक उसको अपना ओरिजिन पकड़ते हुए चले, लाइक वहां पे, यहाँ पे जो भी चेंजेस होगा, जो भी तुम जो भी करोगे, वो ये रिपोजिटरी में रिफ्लेक्ट होना चाहिए. तो आप लोगों ने जब न्यू रिपोजिटरी क्रिएट किया होगा ना, आप लोगों को यहाँ पे दिखा देगा GitHub डॉट, लाइक यहाँ पे आप लोगों का नाम होगा और यहाँ पे आप लोगों की रिपोजिटरी होगी. सो दिस इज हाउ यू हैव टू, लाइक जस्ट टू कमांड्स, git init एंड देन यू हैव टू डू git remote. वी कैन मेक प्रोजेक्ट फाइल एनीवेयर, राइट? या यू कैन मेक इट एनीवेयर, नो प्रॉब्लम, बट मेक अ फोल्डर, लाइक एक
ऊपर फोल्डर एंड देन उसके अंदर फाइल बनाओ, क्योंकि किट बनाना है ना. लाइक मेक अ फोल्डर कॉल्ड एज डेमो और वर्कशॉप डेमो और एनीथिंग, उसके अंदर फाइल बनाओ तो इट वुड बी बेटर. क्योंकि जब गिट इनिट करोगे तो वो गिट इनिट एक फोल्डर के अंदर होगा राइट, बाहर करोगे तो बाकी के फाइल्स भी आ जाएंगे. मैत्री डन, थैंक्स. या श्योर, नो प्रॉब्लम. सो इज एवरीवन लाइक सबका एक गिट रेपो आई होप बन गया रहेगा. तो अभी आगे चले. ठीक है, गिट रिमोट हो गया. अभी क्या करना है, अभी कोई मुझे बता सकता है? मैंने यहाँ पे ना सिर्फ कोड लिखा, यहाँ पे दिस इज ऑल माई, दिस इज माई पार्ट. ओके, मैंने कुछ ऐड नहीं किया, कुछ नहीं किया. सो डज एनीवन नो व्हाट दिस एरिया इज कॉल्ड एज? यू नो यू ऑल कैन अनम्यूट एंड से एज वेल, बट एक जना ये समझा क्या किसी को? यहाँ पे मेरा ये लोकल रिपोजिटरी है, ये मेरा एडिटर है और यहाँ पे मैंने अपना कोड लिखा. सो ऊपर वाले जो हमने तीन एरियाज पढ़े थे, उन तीन एरियाज में से ये एरिया को मैं क्या बोल सकती हूँ? लाइक व्हाट दिस एरिया इज कॉल्ड? नवीन सेज वर्किंग एरिया. या थैंक्स नवीन, किसी को समझ रहा है? हाँ हाँ, चलो लोगों को समझ रहा है, फाइन. अभी आगे बढ़ते हैं. अभी ये वर्किंग एरिया है ना, तो अभी आप लोग देख सकते हो कि मैंने गिट स्टेटस, स्टेटस से मुझे समझेगा कि मैं कौन सी एरिया पे हूँ. सो गिट स्टेटस किया, आप लोग देख सकते हो ये बोल रहा है कि अभी तक कमिट नहीं किया और ये आपकी अनट्रैक्ड फाइल्स है, मतलब गिट इस पे कुछ ट्रैकिंग नहीं कर रहा क्योंकि ये आप वर्किंग एरिया पे हो. यूज गिट ऐड, मतलब मुझे गिट ऐड यूज करना पड़ेगा कि वो स्टेजिंग एरिया पे गोडाम में चला जाए, उसका ट्रैक आ जाए मेरे पास. ठीक है, और आप लोग यहाँ से लाइक ये मुझे कल ही पता चला, यहाँ से भी हम कर सकते हैं. आई कैन क्लिक ऑन हियर एंड मैं यहाँ पे, मतलब यहाँ पे अगर आपको VS कोड नहीं है तो सिर्फ देख लो, कुछ प्रॉब्लम नहीं है. मैं सिर्फ यहाँ पे सोर्स कंट्रोल पे गई और यहाँ पे अनडू डेमो डॉट, मतलब मैं देख रही हूँ, विजुअलाइज करना है मुझे कि क्या चल रहा है. तो ये देखो यहाँ पे बोल रहा है कि अभी तक ये रिपोजिटरी अनट्रैक्ड है. ठीक है, तो अभी तक यहाँ पे कुछ भी ट्रैकिंग नहीं चालू हुआ है. सो अभी तक हमने कुछ नहीं किया रेपो बनाने के बाद, हमने सिर्फ गिट स्टेटस किया और देखा कि एक फाइल है जो अनट्रैक्ड है, जो मेरी वर्किंग एरिया पे है. ठीक है, तो अभी मैं इसको गिट ऐड डॉट किया अगर, तो अभी कोई बता सकता है कौन सी एरिया में चला गया मेरा कोड? आई एम वेटिंग फॉर द आंसर्स. मैंने गिट ऐड कर दिया. ओके, नयन से स्टेजिंग, थैंक्स. ओके, एवरीवन से स्टेजिंग, या दैट्स ग्रेट. हाँ हाँ हाँ, समझ गई. ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है. तो अभी गिट ऐड कर दिया, अभी मैंने गिट कमिट भी कर देते. चलो गिट ऐड से मेरा वर्किंग एरिया से स्टेजिंग एरिया पे गया और मैं यहाँ पे देख सकती हूँ. अगर मैंने यहाँ पे एक सेकेंड, ओके अभी देख सकते हो मैं स्टेज चेंजेस पे गई तो यहाँ पे मुझे इंडेक्स दिखा रहा है. आई एम सॉरी और फॉरगॉट टू से, ये स्टेजिंग एरिया को हम इंडेक्स एरिया भी बोलते हैं. तो यहाँ पे वो अभी पहले अनट्रैक दिखा रहा था, इफ यू ऑल रिमेम्बर, अभी वो दिखा रहा है कि इंडेक्स बिकॉज मैंने ऐड कर दिया राइट. अभी मैंने गिट कमिट कर दिया, चलो लेट्स कमिट इट एज फर्स्ट, लेट्स कमिट इट एज माय फर्स्ट कमिट यो. ठीक है, सो ये मैंने कमिट कर दिया. अभी आप लोग ने भी, अभी देखो आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पे कमिट करने के बाद ये अभी कुछ चेंजेस नहीं दिखा रहा है. मतलब गिट क्या बोल रहा है कि आपने जो, मतलब मेरा जो लोकल रिपोजिटरी है और आपका जो वर्किंग एरिया है एकदम मस्त सिंक में, आप टेंशन मत लो. आप कुछ कुछ प्रॉब्लम हो गई तो मेरे पास कमिट्स है, सो डोंट वरी. सो अभी यहाँ से वो कमिट एरिया में चला गया. लाइक ये जो गिट का लोकल रिपोजिटरी था ना, यहाँ पे ये वाला गिट रिपोजिटरी कमिट करने के बाद वो मेरा यहाँ पे चला गया. ठीक है, सो हमने अभी सब यू नो हैंड्स ऑन किया. लाइक हमने यहाँ पे पहले वर्किंग एरिया देखा, फिर हमने गिट ऐड किया, फिर हमने गिट ऐड करने के बाद गिट रिपोजिटरी में गए तो फिर गिट रिपोजिटरी में ये हुआ कमिट. एक सेकेंड ना, आई थिंक आई शुड, ओके ठीक है चलेगा. मतलब मैंने क्या किया, अभी तक हमने, आप लोग भी चल रहे हो मेरे साथ, तो हमने क्या किया, हमने यहाँ पे वर्किंग एरिया पे पूरा कोड डाला, ऐड किया तो वो स्टेजिंग एरिया पे चला गया, फिर स्टेजिंग एरिया के बाद वो मैंने जैसे ही उसको कमिट किया वो गिट के लोकल रिपोजिटरी में गया. अभी यहाँ तक सबको क्लियर है आई होप, और आप लोग देख सकते हो कि सिंस मैंने अभी तक यहाँ पे ही सब कुछ किया है, अभी तक मेरे ही लोकल पे, अभी तक कोई नेटवर्क या कोई कुछ देख नहीं सकता है मेरी चीजें राइट. सो यहाँ तक सब लोग साथ में थे, सारे एरियाज
ओके कूल. स्टेजिंग एरिया के बाद मैंने क्वेश्चन नहीं पूछा, बट आई होप आप लोग समझ गए कि कमिट करने के बाद वो गिट की लोकल रिपोजिटरी में चला गया. अब ये काम करते हैं, हमने ये काम कर लिया, अभी पूरे लाइक अपने गिटहब पे कैसे डालूं मैं ये चीज, ठीक है. तो गिटहब पे डालने के लिए मैं क्या करूंगी, पहले तो मैं अपनी मेन ब्रांच पे शिफ्ट होऊंगी. दिस वॉज, इसको पहले हम मास्टर बोलते थे, बट अभी इट्स अ गुड स्टेप कि हमने उसको मेन पे चेंज कर दिया, बिकॉज देयर इज नथिंग कॉल्ड एज मास्टर और स्लेव. तो अभी हमने इसमें मेन पे स्विच कर दिया गिटहब ने, सो विल ऑल्सो राइट मास्टर. एंड देन अभी मैंने गिट के लोकल पे कोड डाल दिया, अभी मेरे को गिट के लोकल से गिट के ये रेपो पे दिखना चाहिए मेरा कोड, राइट. ये दिस इज कॉल्ड एज द रिमोट रिपोजिटरी की कोई और भी देख पाए, लाइक समवन आस्क्ड. सो मैंने क्या किया, गिट पुश ओरिजिन मेन, आई थिंक, या सो आप लोग देख सकते हो कि ये पुश कर दिया मैंने कोड. और अभी जब मैं रिफ्रेश करूंगी यहाँ पे, आप लोग देख सकते हो कि माय फर्स्ट कमिट आया और अंडू डेमो डॉट पाय में ये कोड आ गया. लाइक अभी सब लोग देख सकते हैं, अगर ये पब्लिक होता तो और भी लोग देख सकते थे, राइट. सो आई होप ये फ्लो समझ गया सबको हैंड्स ऑन से, कि हम लोगों ने पहले ये किया, फिर ये किया, फिर ये किया, ठीक है. आगे बढ़े क्या, ओके नयन सेस. हाँ हाँ श्योर, एक सेकेंड सिर्फ मैं डाउट्स देख लूँ. आई एम नॉट गेटिंग इफ आई हैव रिटन ऑन नोटपैड देन व्हाट. नयन कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, यू नो अगर आपने नोटपैड पे लिखा था तो भी आप क्या करोगे, अगर नोटपैड पे किसी ने लिखा है ये चीज, क्या फर्क पड़ेगा ना, मैंने वही चीज को ऐड कर दिया. लाइक पाइथन का इधर कुछ डिपेंडेंसी नहीं आया, मैंने उसको पहले वर्क, ये नोटपैड अगर सपोज होता था तो आपकी ये वर्किंग एरिया होती थी और आपने भी सेम चीज लिखा है, उसके बाद आप गिट ऐड करोगे तो आप लोग स्टेजिंग एरिया में चले गए, ठीक है. फिर उसके बाद आप लोग गिट कमिट करोगे, जब भी तो गिट कमिट किया आपने तो वो आपकी स्टेजिंग, मतलब जो रिपोर्ट, मतलब सेम ही चीज होगी ना. नयन आप थोड़ा एलैबोरेट कर सकते हो क्या अपना डाउट, कि नोटपैड में कुछ इशू आ रहा है या क्या. आई एम नॉट गेटिंग, ओके नयन आई एम वेटिंग फॉर योर रिस्पॉन्स. या नयन यू कैन अनम्यूट. What, one second, sir. What does git branch dash m do? So, हम लोगों ने अभी main branch पे चले गए. ये just GitHub का अभी ही आया है कि हम पहले हम लोग directly जो भी करते थे वो master पे कर लेते थे. But अभी since हम लोग main branch पे जाते हैं तो branch cover होगा वैसे बाद में. You have to wait for it. अभी के लिए उतना कर लो, like please उतना cooperate कर लो कि समझ के चलो एक branch बनाई हमने. But I think बाद में cover होगा ये topic session में. Yes, it will be. Nayan, you can unmute and ask. I was asking that मैंने notepad में लिख लिया, right? Now अब मुझे repository में add करना है, तो कैसे करेगा? Oh, okay. एक काम, sorry. एक git terminal. हाँ. I got your point. Git terminal होगा ना? तो okay, जो लोग ने भी notepad पे किया सुन लो. एक काम करो, वो जो notepad file जिस folder में बनाई है, वहाँ पे वो फोल्डर पे राइट क्लिक करोगे तो वहाँ पे ओपन गिट टर्मिनल दिखता है. दिस वे ऐसा दिखता है क्या तुमको, गिट बैश हियर? तो बस गिट बैश ओपन करो और ये वाले कमांड्स डाल दो, इट विल वर्क फाइन. जिसके पास भी विजुअल स्टूडियो कोड नहीं है, थैंक्स फॉर पॉइंटिंग दैट आउट. ओके Why did you not use master? ये recently एक news आया है, सही. I'll share the this की GitHub अभी main पे switch हो गया. I'll share that with you later. I'm getting this error. आप लोगों ने git branch dash m main किया था? इसके पहले actually आप लोगों ने I think add और ये सब भी किया था ना, commit add ये सारी चीजें. Okay. Except Ashutosh, how many are getting this error? Can someone tell me? Same as Darsh. So where is Darsh? ओके एक काम करते हैं, जिनको ये इशू आ रहा है, अगर ये बहुत लोगों को आ रहा है, विल रिजॉल्व इट राइट अवे. जो इशू ये वाला, लाइक आई रिपीट द इशू, गिट पुश ओरिजिन मेन,
origin does not appear. ये बहुत लोगों को आ रहा है क्या? We'll resolve it. नहीं तो volunteers are there. आप लोग Slack पे you all can communicate. एक काम करो, if git push is not working, you can use git push dash u. एक बार ये try करो. आप लोगों ने I hope कि वो private repo है तो अपना ये सब डाला था, password and name and everything correctly. हाँ करेक्ट, ही इज नॉट लॉग्ड इन टू गिटहब. ये एक वन ऑफ द यू नो, आप लोगों ने ये जो ओरिजिन ऐड किया है आप लोगों को गिटहब या गिट टर्मिनल पे लॉग इन करना पड़ेगा. लॉग इन करने का कमांड्स आप लोगों को शायद कल मेहदी ने भेजा था ग्रुप में, यूजर डॉट नेम यूजर डॉट ईमेल. नहीं है तो एग्जैक्ट कमांड मुझे भी नहीं पता, ग्लोबल डैश डैश ऐसा कुछ होता है. मैंने एक्चुअली भेजा था. हाँ वही मुझे भी याद है. एक काम ठीक है, मेहदी ने एक बार एक काम करती हूँ, मैं फिर भी पेस्ट कर देती हूँ इनकेस. एक बार वेरीफाई कर लेना चाहिए ना. सो ये आप लोग अपना नाम डाल देना, जो आपका गिटहब का यूजर नेम है वो डालना, लाइक अपना नाम नहीं जो गिटहब का यूजर नेम है. फिर उसके बाद यस, उन्होंने नाम चेंज किया तो यहाँ पे आप लोगों को ईमेल डालना है अपना, जो आपका गिटहब का ईमेल है. फिर आई थिंक वो पासवर्ड या कुछ पूछेगा, समथिंग लाइक दैट. यहाँ पे ईमेल डालना. Let's go the way it's you know main is a good thing to do. तो वही करते हैं ना. Confusion नहीं अभी, that will be the new thing like everyone has to do. You have to not necessary to log in VS Code. VS Code नहीं, मैं ये terminal के लिए बोल रही हूँ. Sorry, दो minutes है तो I forgot कि मेरे को यहाँ पे डालना है. अभी भी अगर किसी को कुछ इशू आ रहा है तो आई लाइक, अगर कम लोगों को आ रहे तो प्लीज स्लैक चैनल पे ये पूछ लो. फिर विल मूव अहेड. लेट मी नो कि क्या है. निकिता आप एक ओवरव्यू दे सकते हो अभी तक क्या क्या हुआ है? हाँ श्योर श्योर. सो अभी तक पता है क्या किया है हमने, अभी तक हमने चीजें जो समझी है कि हम लोग पहले तो ओके, मैं थ्योरी का नहीं सिर्फ कमांड्स का दू ना. ओके लेट मी गो फ्रॉम यहाँ से. ये तो ठीक है, आई गेस सबको टर्मिनोलॉजी समझा था जो मैंने बताया था ट्रांसपोर्ट का. एंड ये दीज वर द थ्री स्टेजिंग एरियाज, वर्किंग एरिया था, स्टेजिंग एरिया था, गिट रिपोजिटरी था. मैंने गिट पहले पता है क्या होता है, गिट रिपोजिटरी में पहले हम लोग कुछ तो बनाते हैं. यहाँ पे मैंने एक रेपो बनाया अपना, फिर उसके बाद मैं क्या करती हूँ, इस रेपो को इनिशियलाइज करती हूँ यूजिंग गिट इनिट. ठीक है, फिर गिट इनिट मतलब क्या कि मेरी गिट रिपोजिटरी इनिशियलाइज हो गई, मैं यहाँ पे गिट यूज कर सकती हूँ. फिर अभी गिटहब को कैसे पता चला, अभी मैं ऐसा एक और प्रोजेक्ट बना दूँ, गिटहब को कैसे पता कि मेरी जो रिमोट रिपोजिटरी है वो मुझे इसके साथ सिंक करनी है, ये जो मैंने यहाँ पे बनाया है अनडू चेंजेस डेमो, वो गिटहब को मतलब कैसे पता चलेगा कि जो भी मैं यहाँ पे कोड लिख रही हूँ वो मुझे ये यहाँ से मेरे लोकल से उठा के वहां तक लेके जाना है, सो दैट एवरीवन कैन सी. सो इसलिए इसको मैं ओरिजिन, दिस विल बी माय ओरिजिन. तो ये हम लोग इसको चाहिए तो बाद में और डिटेल में देखते हैं, अभी के लिए इतना ही समझ लो. और इसलिए मैंने लिखा गिट रिमोट एड ओरिजिन, और यहाँ पे मैंने अपना ये डाल दिया ओरिजिन का लिंक, यहाँ पे मुझे पहले मिला था सो मैंने वही पेस्ट कर दिया था सिर्फ. आई होप ये दो कमांड्स क्लियर है. और इसके पहले एक स्टेप चाहिए था जो आप लोगों को लॉग इन करना था, जो बहुत लोगों का नहीं था. वो एक्सपेक्टेड था कि वो 10:30 वाले में आप लोग लॉग इन कर दो, बट ठीक है अभी कर दो, नो इश्यूज. तो उसके बाद मैंने कुछ नहीं किया, मैंने अपने यहाँ पे मैंने जस्ट कुछ तो लिखा. ठीक है, यहाँ पे मैंने ये दो चीजें लिखी, मतलब एनी थिंग, नोट पैड में भी हमने कुछ तो लिखा, मतलब ये मेरी वर्किंग एरिया में हो गया. अब मुझे वर्किंग एरिया से स्टेजिंग एरिया में जाना है, तो इसलिए मैंने गिट स्टेटस से मेरे को ये दिखा कि मेरी फाइल अनट्रैक्ड है, गिट नहीं देख पा रहा है मेरी फाइल. फिर जैसे ही मैंने गिट ऐड किया ना, हम लोगों ने वो विजुअलाइजेशन में भी देखा था कि वो फिर ट्रैक वो इंडेक्स हो गया था यहाँ पे, और गिट ऐड करने से वो स्टेजिंग एरिया में चला गया, मेरे गोडाउन में चला गया.
फिर मैंने बोला अरे नहीं अभी मेरा लैपटॉप चार्जर दोनों आ गए, काम करती हूँ मैं, कमिट कर ही देती हूँ, मेरा फंक्शन हो गया, मेरा काम हो गया। तो मैंने गिट कमिट कर लिया। अभी क्या हुआ, वो जो स्टेजिंग एरिया थी ना, ये वाली स्टेजिंग एरिया, वहां से जैसे ही कमिट किया वो गिट के लोकल रिपोजिटरी में आया। यहाँ तक हमारा यही चला, लाइक एक ही रिपोजिटरी में सब कुछ आ गया, मेरे लोकल पे सब कुछ। जैसे ही मैं चाहती हूँ कि कोई और देखे, लाइक यहाँ पे कोई आए, तो इसलिए मैंने गिट पुश कर दिया ताकि बाकी लोग भी देख पाए और मेरे गिटअप जो मैंने याद है ओरिजिन ऐड किया था, अब गिट को समझा अच्छा तुमने पुश बोला है तो एक काम करता हूँ मैं, जो तुमने ओरिजिन बोला था ना मैं वहां पे जाके ये कर देता हूँ पुश। और आप लोग याद रखो कि मैंने यहाँ पे लिखा भी है कि गिट पुश कर जिसको भी मैंने ओरिजिन सेट किया है उसकी मेन ब्रांच पे, ब्रांचेस हम कवर करेंगे बाद में। तो ये फ्लो था, कुछ नहीं किया मैंने, सिर्फ ऐड कमिट ये सब यूज किया जो आप लोगों को पता था, बट मैंने ट्राई किया कि आप लोग अभी विजुअलाइज कर पाओ कि क्या किधर से आ रहा है जा रहा है, मतलब क्या हो रहा है एग्जैक्टली। सो ये एक फ्लो था। ओके, हाउ टू चेंज रिपोजिटरी, चेंज मतलब रिमोट बोल रहे हो क्या आप, विच रिपोजिटरी लाइक यू वांट टू चेंज? I am in my different repository, so I want to shift my repository from the previous one to the new one. So, what should I do in? You are in a different folder, kya? No, I have created multiple repositories. I have multiple repositories on GitHub. Okay. So what you can do? Change my repository in VS Code. So, if you would have done it like if you have VS Code and if you would have done it like this way. तो VS Code को अगर हम git init बोलते थे तो वो यही रिपोजिटरी पे इनिशियलाइज करता था, आपको बाकी रिपोजिटरीज का कुछ इशू आना तो नहीं चाहिए था। लाइक जहाँ पे आपने कोड लिखा है फोल्डर में वहाँ पे अभी तक git इनिशियलाइज तो किया नहीं था हमने, तो अभी मैंने git init जैसे ही किया मतलब न्यू git रिपोजिटरी बन गई, गिवन द कंडीशन वहाँ पे ऑलरेडी एक git रिपोजिटरी प्रेजेंट नहीं है, सो मेक अनदर लाइक न्यू फोल्डर git remote set url of other repo, but maybe hum logo ka repo is this only, like we have created a new repo just now. No, I think they are asking agar unko jo repo ka url hai na wo change karna hai, like they want to push to some okay, other repo. Got it, but okay. agar ye context mein pooch rahe then that is the answer, otherwise got your point. तो इससे क्या होगा, इससे मैंने अभी के लिए मेरा रिमोट ये है, आई थिंक उसको क्लियर हो गया शायद। ओके थैंक्स, या थैंक्स मेदी, सो सॉरी आई डिडंट गेट योर डाउट पहले। सो अभी तक एवरीवन इज इन द लाइक विथ मी, हम लोग सब ने क्या किया, हम सब ने वर्किंग एरिया देखा क्या होता है, हम सब ने गिट के कोड को यू नो वर्किंग एरिया में पहले डाला, फिर ऐड करके देखा, फिर ऐड करके देखा तो वो बोलता है कि अभी कमिट करो आप लोग, कुछ कमिट्स नहीं है, कमिट कर दो, ये अभी आपका ट्रैक हो रहा है। तो अनस्टेज देखो बोल रहा है, मतलब मेरा स्टेजिंग एरिया में चला गया, और हमने ये भी देखा कि इंडेक्स भी दिख रहा है। सो यू कैन सी द डेफिनेशंस, व्हाट इज द वर्किंग एरिया, इट्स द रिमोट लोकल स्पेस वेयर यू कोड ऑन योर मशीन, यू हैव नॉट एडेड योर कोड टू गिट येट, एंड इट स्टेजिंग एरिया इट मीन्स टू प्रिपेयर अ फाइल फॉर अ कमिट, यू हैव एडेड योर फाइल टू गिट स्टेजिंग एरिया बट अभी तक कमिट नहीं किया। आई होप आप लोगों को इमेजिन हो रहा है सब कुछ कि यहाँ से मैंने ऐड किया तो यहाँ पहुंचा, अभी इसको ना तुम लोग गोडाम ही समझ लो, मतलब मेरे को तो ऐसे ही ईजी पड़ता है कि मैं इसको गोडाम समझती हूँ, मैंने जो भी डाला एक एक चीज यहाँ पे डालती जाती हूँ, लैपटॉप डाला, चार्जर डाला, दूसरा फंक्शन डाला, ऐसा सब, फिर उसके बाद यहाँ से मैं फाइनल जब डिलीवर करना रहता है मैं यहाँ से कमिट कर देती हूँ। सो ये स्टेजिंग एरिया था। अभी रिपोजिटरी एरिया क्या है, ये जो एरिया है वो लोकल रिपोजिटरी एरिया है। सो लोकल रिपोजिटरी एरिया में मेरे ही लैपटॉप में कमिट हो गया मेरे लोकल में, और जब भी मैं पुश करती हूँ, पुश करने के बाद मेरी रिमोट एरिया में वो कमिट आज आप सब देख सकते हो यहाँ पे दिख रहा है। सो दिस वॉज द फ्लो अंटिल नाउ, हमने तीन रिपोजिटरीज का मतलब देखा क्या होता है और एड कमिट ये सारी चीजें की। तो अभी इसमें लॉगिन का इशू तो आई गेस सब लोग स्लैक पे सॉल्व कर रहे हैं, और किसी को कुछ इशू है, मतलब समझा क्या, विजुअलाइज हुआ क्या सब कुछ? एटलीस्ट यस और नो, मतलब हाँ या नहीं। ओके गॉट इट, लाइक 3 or 4 यस विल डू फॉर मी, आई कैन मूव अहेड। सीक्वेंस ऑफ कमांड्स, हाँ
आपने कैन यू लाइक आपको क्या बोल रहा है वो कि प्लीज टेल मी हु यू आर ऐसा बोल रहा है हाँ ये वाला जो हमने ऊपर डाला था हाँ ये डालना है करेक्ट उसके बाद हाँ कैन एनीवन ये कोई ये स्लैक पे इशू सॉल्व कर सकता है क्या सो दैट नहीं तो बिकॉज हमको स्क्रीन शेयर ये सब करना पड़ेगा बट इशू ये है ना कि वो समझ नहीं पा रहे हैं कि क्या इशू है मतलब इशू ये है कि हु यू आर बोल रहे हैं तो यूजर नेम और ईमेल का इशू है पासवर्ड तो राइट डाला था आई होप एक्चुअली मेरा भी अभी सेम आ अच्छा सनिका को भी सेम इशू था हाँ सनिका क्या था इशू उसका सॉल्यूशन फिर अच्छा ऐसा हुआ क्या कैन यू ट्राई दिस नहीं तो एक बार स्लैक पे किसी को पूछ लो फेल टू पुश सम रेफ्स हाँ सबका ऊपर ये एरर जो था तो आपने आई होप टू माई फिट यू आर एल तो आपने ऊपर का ये किया था ना किट ब्रांच डैश एम मेन ये सारी चीजें मतलब ये तभी होगा जब भी आपका रिमोट रिपोजिटरी बराबर से सेट नहीं है और आपने ब्रांच मेन नहीं डाला एक बार ये कितने लोगों को इशू है आई मीन ऐसा अगर मेजोरिटी को इशू है तो वी विल वेट नहीं तो वी विल मूव अहेड प्रॉब्लम ये है यहाँ पे पलक कैन यू टेल मी लाइक व्हाट वी शुड डू वेट और मूव अहेड आई थिंक वन ऑन वन इनके डाउट सॉल्व कर देंगे वॉलंटियर्स अथर्व एंड भव्य आप इनका पर्सनली सॉल्व कर दो वी विल गो ऑन विद द मीट नाउ ठीक है वी विल स्टार्ट या ये जो गेट रिमोट का है वो वही है कि आप लोगों ने पासवर्ड में भी नहीं मतलब इसका मतलब पता है क्या हुआ कि आप लोगों ने अगर वो रिपोजिटरी प्राइवेट या कुछ बनाई है और आप लोगों मतलब प्राइवेट रिपोजिटरी तो आप लोग ही सिर्फ उसको एक्सेस कर सकते हो राइट तो उसके लिए आपको गेट टर्मिनल पे अपना यूजर नेम और ईमेल सेट करना ही पड़ेगा टू सेट दैट ठीक है सो ये एरर का रीजन ही है अब इसका सोल्यूशन डिपेंडिंग की क्या है आपका यूजर नेम और ये सब वॉलंटियर्स है तो आप लोग थोड़ा उनके साथ कोऑपरेट करो ठीक है बाकी लोगों को कुछ डाउट है किसी को हेलो यू वांट टू से नो जिनको प्लीज डाउट है प्लीज स्लैक पे जाओ मैसेज करें वॉलंटियर रेडी है तो यू जस्ट हैव टू मैसेज दे So I just want one last confirmation from you all कि अब तक जिनका भी हुआ उनको ये सारी चीजें समझी कि हम लोगों ने ये कवर किया ये समझा सबको मेन किसको इसमें डाउट है तो प्लीज पूछ लो डाउट में यहाँ पे डिफरेंस है स्लैक पे तुम लोगों को अगर टर्मिनल रिलेटेड डाउट आ रहा है जो हर किसी का इंडिविजुअल डाउट नहीं होगा तो इशू है बट अगर आप लोगों को कॉमन डाउट्स है तो प्लीज यहाँ पे पूछ लो वो प्रॉब्लम नहीं है सो आप लोग देख सकते हो कि हमने ये देखा फिर वर्किंग एरिया देखा कि क्या होता है फिर स्टेजिंग एरिया देखा एक्चुअली ये सब आपको पता था एड कमिट आई ट्राइड माय बेस्ट कि आप लोग अभी इमेजिन कर पाओ कि ये गोडाम एंड ऑल दोस थिंग्स अभी उसके बाद रिपोजिटरी एरिया देखा कि कमिट करने के बाद वहां जाता है पुश करने के बाद वहां जाता है तो यहाँ तक किसी को कोई डाउट है स्लाइड नंबर 8 तक तो कॉमन डाउट हम यहाँ पे सॉल्व कर लेंगे नवीन यस इज फॉर द डाउट तो डाउट एक बार बोल दो
Nayan, any doubt? तो अभी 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 जो मुझे पढ़ाना था वो करने आते हैं. अभी तक तो सिर्फ हमने ये सारी चीजें देख ली. अभी हम लोग मिस्टेक्स करेंगे थोड़ी सी और देखेंगे क्या होता है. आप लोगों को ऊपर का क्लियर है तो नीचे का आप लोग बहुत जल्दी सॉल्व कर पाओगे सब. तो अभी देखो यहाँ पे यू ऑल कैन सी मेरा स्क्रीन एंड यहाँ पे मैंने वर्किंग एरिया पे ना since I am a student, I am very happy कि you know मैंने आज ये सब डाल दिया. ये मेरी working directory है. मैंने अभी तक git पे नहीं डाला है. So it's like okay sort of all those things. मैंने function डाल दिया. So अगर मैं इधर एक comment डालूँ कि what is this? So this is in my working directory. I have not added this to staging area. ठीक है. अभी मुझे समझा कि अरे मुझसे तो मिस्टेक लाइक आप लोगों को समझा ना कि मैंने अभी तक वर्किंग डायरेक्टरी पे ही डाला है और गिट अभी तक इस चीज को ट्रैक नहीं कर रहा है. आप लोग VS Code में ये देख भी सकते हो ग्रीन का. ठीक है. तो ये आई शो यू यहाँ से ऑल्सो कि अभी तक ये देख सकते हो कि इतना तो गिट हम गिट और मेरा इतना सिंक में है. बट ये जो एक्स्ट्रा चीजें वो सिर्फ मेरे वर्किंग डायरेक्टरी में. गिट को अभी तक इसके बारे में मैंने गोडाम में डाला नहीं अभी तक. वो अभी तक प्रोडक्शन में है वो चीज़. लाइक प्रोडक्शन नहीं बोल रही हूँ. अभी तक वो चीज़ लाइक मेरे पास है वर्किंग डायरेक्टरी में. तो अभी मुझे थोड़ी देर बाद समझा कि अरे ये तो गलत लिख लिया मैंने. नो एग्जाम्स मतलब क्या ऐसा कुछ तो होता नहीं है. मैंने थोड़ा जोश में आके लिख लिया. तो अभी एक काम करना है मुझे. दिस वॉज द मिस्टेक दैट आई डिड. अभी आप लोग बोलोगे अरे मिस्टेक कर दिया काम करो इसको सिलेक्ट करके बैकस्पेस करो डन. बट ऐसा नहीं होता ना. मतलब आइडियली जब आप मिस्टेक करोगे एक बहुत बड़ा यू नो बहुत सारे फाइल्स होंगे आपको याद तक नहीं होगा कि आपने क्या मिस्टेक किया है. बहुत सारे फाइल्स में आप लोग कुछ भी करके आओगे एक दो नंबर्स का चेंज. तो आप लोग फिर सोचोगे एक काम करती हूँ कुछ ऐसा है क्या कि ये जो मैंने किया है ना मतलब जो रिसेंटली मैंने वर्किंग डायरेक्टरी में रात को बैठ के चेंजेस किया वो मुझे पता है वो मैंने नहीं किया था बराबर से. तो एक काम कोई कर सकते है क्या गिट मेरे लिए ये काम कर सकते है कि ये भी जो भी मैंने मिस्टेक किया वो नेक्स्ट डे मतलब ये जो स्टेजिंग एरिया है वो मतलब तो एक सेकेंड आई विल ट्राई कि मैं विजुअलाइज करा पाऊं. देखो वन सेकेंड. तो अभी यहाँ पे मैंने जो फंक्शन लिखा था ना वो नो एग्जाम्स दिस इज रिलेटेड टू दिस. दिस कमिट नीड्स टू बी रिमूव्ड नीदर एडिंग नॉर कमिटिंग ऑन गिट. ये वाला ना मैंने अभी तक वर्किंग एरिया में नहीं डाला है ये वाला कमिट. और रीसेंट चेंजेस इन वर्किंग एरिया ये मेरा वर्किंग एरिया में रीसेंट चेंजेस है और इनको मैंने नॉट स्टेज फॉर कमिट. मतलब मैंने अभी तक देखो आप लोग भी देख सकते हो मैंने VS Code में अभी तक गिट एड किया नहीं है. राइट गिट एड नहीं किया है मैंने. तो इसलिए ये वर्किंग एरिया मतलब अभी तक स्टेजिंग एरिया में नहीं है. स्टेजिंग एरिया को कितना स्टेजिंग एरिया को सिर्फ यहाँ तक पता है. मैंने नो एग्जाम्स का उसको बताया ही नहीं है. तो अभी मेरा पता है यूज केस क्या है. मैं चाहती हूँ कि जो गिट एड स्टेजिंग एरिया में था ना वो सब सही था. मैंने यहाँ पे गलत लिख लिया कोड कुछ तो क्या गिट तुम ऐसा कर सकते हो कि मेरे जो स्टेजिंग एरिया में गिट गोडाम में जो चीजें थी वो मुझे वापस मेरे वर्किंग डायरेक्टरी में ला सकते हो क्या आप. लाइक मतलब द पॉइंट इज व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज कि यहाँ तक मेरा सब कुछ सही था. मतलब यहाँ तक सही था. मैंने एक मिस्टेक कर दी तो आई वॉन्ट कि मेरा सब कुछ स्टेजिंग एरिया के जैसा हो जाए. तो क्या वो हो सकता है क्या. लाइक यहाँ से मैं यहाँ पे ये जो है ये सब खुद से इरेज हो जाए. मुझे बैकस्पेस करने की नीड नहीं हूँ. सो दिस इज माई यूज केस. और इसका सोल्यूशन पता है क्या है. गिट बोलते हैं अरे टेंशन मत लो तुम लोग क्या करो. आई नो दैट एवरीवन डज मिस्टेक्स डोंट वरी. गिट बोलेगा एक काम करो यूज द कमांड गिट चेकआउट एंड यूज द फाइल नेम. तो इससे क्या होगा ये फाइल में आप लोगों ने जो भी चेंजेस किया है ना लाइक ये फाइल में जितना भी चेंजेस किया है वो मैं हटा दूंगा और आपकी जो वर्किंग ट्री थी ना ऐसे वाली मैं उसकी जैसे लेके आ जाऊंगा. सो यू डोंट हैव टू वरी अबाउट इट. ठीक है. फिर मैंने गिट चेकआउट किया. अभी मैं देखो यहाँ पे एंटर करती हूँ. लेट्स सी व्हाट हैपेंस. कैन यू ऑल सी गिट ने मेरे को दे दिया. मैंने जो मिस्टेक किया था उसने बोला ठीक है डोंट वरी मैंने हटा दिया और आई हैव गॉट बैक योर स्कोर टू स्टेजिंग एरिया. क्योंकि ओके सो दिस वॉज द मिस्टेक आई डिड इन द अंडू एरिया लाइक इन दिस वर्किंग एरिया एंड उसका सोल्यूशन ये निकला था. सो आप लोगों ने भी आई गेस ट्राई किया होगा एंड मिला होगा.
इज द चेकआउट कमांड वॉज गेट चेकआउट. सो अगर हम लोग विजुअलाइज करने की कोशिश करें, सो आप लोग विजुअलाइज करना है आपको, तो ये मेरा कमिट जो था वो मिस्टेक था, मुझसे हो गया था वर्किंग डायरेक्टरी में. तो मैंने बोला यहाँ पे जो भी चीजें मुझे वापस लेके दो, तो मैंने लिखा गेट चेकआउट हेलो डॉट पाय. ये फाइल का नाम, हमारे फाइल का नाम वॉज डिफरेंट. सो देखो यहाँ पे लिखा हुआ, वी नीडेड टू अंडू द चेंजेस इन द वर्किंग एरिया. मुझे कंट्रोल जेड नहीं करना था क्योंकि वो थोड़ा यू नो ये तो एक ही फाइल है, बाकी फाइल्स में क्या करूँ, और नेक्स्ट डे किया तो अंडू भी नहीं चलेगा, तो इसलिए मैंने गेट चेकआउट यूज किया. सो व्हाट आई डिड वाज गेट बैक द चेंजेस दैट आर प्रेजेंट इन द स्टेजिंग एरिया यूजिंग दिस कमांड. सो दिस वाज वन ऑफ द थिंग्स दैट लाइक वन ऑफ द पार्ट्स. इस टॉपिक का नाम था अंडूइंग चेंजेस व्हेन इन द वर्किंग एरिया. जब मैं वर्किंग एरिया में हूँ तो क्या चेंजेस करनी है. सो डज एनीवन हैव एनी डाउट और एनीथिंग रिलेटेड टू दिस. When we get the removed content again, means like we removed and then we get to know it was correct. So how to get it back? So आप बोल रहे हो कि मतलब यहाँ पे मुझे I don't think like you can get it, क्योंकि इसका reason ये है कि आपने पहली बात तो commit नहीं. हाँ ये बहुत अच्छा question पूछा आपने. See आप ना git में पहली बात तो अब तक आपने वो चीज को अभी तक सिर्फ working area में डाला था, तो ये जो ग्रीन कलर की चीज है ना वो गिट ट्रैक नहीं कर रहा है अनलेस आप उसको गिट ऐड करोगे, राइट. सो ये सिर्फ मेरे को और इसको पता है एडिटर को, बट अभी उसमें भी मैंने ये कर दिया कि ब्रिंग बैक द कोड बैक. तो ये जो चीज है ना वो गिट को पता है, क्योंकि याद है हमने अनट्रैक्ड और ट्रैक्ड का कंसेप्ट पढ़ा था, तो गिट ने इस चीज को ट्रैक ही नहीं किया, देयर इज मतलब उसको हिस्ट्री पता ही नहीं चली. सो दिस इज वन ऑफ द मिस्टेक्स दैट बहुत डेवलपर्स करते भी हैं. सो इसलिए यू नो एक मीम भी है कि तुम लोग इवन अगर आग भी लग जाए तुम्हारे ऑफिस में तो गिट कमिट करके ही बाहर निकलना ऑफिस से, उसके पहले मत निकलना, क्योंकि अगर कमिट नहीं किया तो पूरा कोड उड़ जाएगा ना. सो आई होप आई क्लियर्ड योर डाउट. आई होप आई गेव यू द आंसर इज नो एंड ऑल्सो गेव यू द रीजन टू दैट. इफ यू वॉन्ट दैट मीम मैं बाद में ग्रुप में शेयर करती हूँ. हाउ टू गेट द वर्किंग ट्री इन वीएस कोड, यहाँ पे यू कैन सी, एक्चुअली मुझे भी कल हरसिमरन ने ही बताया था, यहाँ पे यू कैन सी दिस सोर्स कंट्रोल का ऑप्शन, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो. इफ यू क्लिक हियर यू विल सी यहाँ पे चेंजेस, स्टेज्ड चेंजेस, ये सब बाद में दिखेगा. इफ देयर इज नथिंग इन स्टेजिंग रिपोजिटरी विल इट चेक आउट फ्रॉम रिपो, व्हाट इज द क्वेश्चन. आप ऐसा पूछ रहे हो क्या कि मैंने अभी तक एड ही नहीं किया और मैं चेकआउट कर सकती हूँ क्या? आइडियली वो पॉसिबल नहीं है क्योंकि गिट ने उस चीज को ट्रैक ही नहीं किया है अब तक. कैन वी मूव अहेड विद दिस? पहले स्टेज किया था और कमिट भी किया था, ओके उसके बाद ओके स्टेज किया और कमिट किया था तो स्टेजिंग एरिया में तो होगा ही ना, अगर स्टेज किया है आपने तो. अभी मैंने भी ये देखो ये वाला जो एग्जाम्पल है उसमें मैंने ये जो टू ग्रीट रीडर्स और प्रिंट हेलो टू ग्रीट है, याद है हमने पहले कमिट किया था और स्टेज किया था, तो यहाँ पे वो चीजें थी ऑलरेडी, बट मैंने सिंस नया चीज कुछ ऐड किया तो यहाँ पे जो चीज थी वो मुझे वापस आ गई. आपके दोनों क्वेश्चन, वन सेकेंड ना. इफ देर इज नथिंग इन स्टेजिंग एरिया, ओके ध्रुवी का सॉल्व हो गया डाउट. द चेंजेस आर नॉट गेटिंग डिलीटेड, ओके आइडियली इट शुड गेट डिलीटेड इफ यू हैव लाइक चेकआउट से डिलीट हो जाना चाहिए. इशू क्या आ रहा है? अपडेटेड 0.5 फ्रॉम द इंडेक्स, ओके. सो वन ऑफ द इशू वुड बी कि आपने वो पहले जो हमने सॉल्व किया था ना ये वाला टू ग्रीट ये सब आपने ऐड किया था ना वो सारी चीज. अच्छा ओके इफ यू आर यूजिंग वीएस कोड आपने कंट्रोल एस किया ना, लाइक सेव करना इज वेरी इंपॉर्टेंट चलते चलते, क्योंकि वो भी इशू एक आता है फिर वो सेव ही नहीं करता और आपने जब ऐड कंट्रोल एस किया था आपका स्क्रीन देखना पड़ेगा मुझे. सो कैन एनीवन लाइक कैन यू आस्क दिस डाउट, ये बहुत लोगों को डाउट आया कि सिर्फ धनिष्ठा को आया. अगर डाउट आया है तो यस बोलो सो दैट आई कैन अंडरस्टैंड. ओके सानिका को भी आया, एनीवन एल्स? सो हम लोग फिर देख लेते हैं. ओके आई लास्ट ऑन स्लैक, ओके धनिश, ओके तीन लोगों को आया है. ओके
the branches ahead of original. Why is it master? It should be main, na? Because we have grid branch dash m main kiya tha. Okay, ye wala, let me start it first. We are taking code back from stage area or remote area. We are taking back from staging area. Remote area se agar chahiye to we'll see wo baad mein. Abhi ke liye hum log staging area se liya hai code. Kyunki remote area se directly maine working area mein le liya to wo ek logically galat ho gaya kyunki maine staging area to fir update hi nahi kiya. So ideally agar mujhe remote area se lena hota hai na to main kya karti hu remote se pehle staging pe lati hu fir staging se working pe lati hu kyunki agar maine रिमोट से डायरेक्टली इधर लाया ना वर्किंग एरिया में तो ये थोड़ा एम्बिग्यूस हो जाएगा कि स्टेजिंग एरिया में अलग कोड हो गया. लाइक स्टेजिंग को तो अपडेट ही नहीं किया ना आपने. तो हम लोग स्टेप बाय स्टेप जाएंगे कि रिमोट से पहले स्टेजिंग पे जाएंगे फिर स्टेजिंग से वर्किंग पे जाएंगे. आई होप दैट क्लियर्स योर डाउट. 0.5 का हम इशू सॉल्व करते हैं अभी. लेट्स सी बहुत लोगों को आया है. कैन वी से चेक आउट? या यू कैन से दैट. बट हाँ चेंजेस ही हटाता है तो यस. तो अभी उसके बाद हम आगे लाइक ये पहले 0.5 का इशू सॉल्व करते हैं. जिनको इशू नहीं आया है ना तुम लोग थोड़ा यू नो ट्राई की तुम लोग कुछ और चेंज करो और देन चेकआउट करके देखो. ऐसा कुछ करके देखो. आई विल जस्ट ट्राई की 2 मिनट में इशू ये सॉल्व हो जाए. अगर किसी को ऑलरेडी इशू आया था और वो सॉल्व हो गया तो प्लीज बता दो हाँ सो दैट एवरीवन कैन सी क्या था. So, let's see. आप लोगों ने so what would be the possible case कि आपको ये issue आया. updated 0.5 का मुझे भी कल आ रहा था but the issue was कि मैंने save नहीं किया था चीजें. so let's see अगर मैं save नहीं मतलब ये ऐसा किए बिना checkout. probably वैसा ही किया उसने और मैंने save नहीं किया था तो इसलिए फिर भी updated आया ही 1 index. Can someone like let me or else let's google it instead of trying. So this is also one of the things that you all should know ki thoda google kar dene ka kyunki abhi the problem is I cannot see your screen so isliye thoda issue hai. ओके आपने गेट चेकआउट में फाइल का नाम बराबर से डाला था ना जो आपके फाइल का नाम है वही. फॉर द क्वेश्चन लाइक आई विल क्लियर योर डाउट. आपने फाइल का नाम डाला था. ओके लेट्स सी क्या इशू हो सकता है. सपोज मैंने डाला यहाँ पे and then I did add. मैं आपको वो दिखा रही हूँ कि वन ऑफ द यूज केसेस जब ये इशू आता है तो क्यों आता है. अभी मैंने ये ट्रायल वन डाला यहाँ पे ट्रायल कमेंट डाला और मैंने ऐड भी किया और मैंने किया गेट चेकआउट अनडू डेमो डॉट पाई. अभी देखो मेरे को भी ये इशू आया अपडेटेड 0.5. बताऊँ क्यों आया क्योंकि मैंने ना ये फाइल ये देखो यहाँ पे वो दिख रहा है ना सर्कल दिख रहा है सबको वो सेव नहीं हुआ था तो वो बोल रहा है कि अरे कुछ अपडेट क्या ही करूँ तुमने कुछ किया ही नहीं है चेंजेस. ये गेट को पता ही नहीं है कि चेंज हुआ क्योंकि फाइल सेव नहीं हुआ है. तो मैंने यही एक रीजन होता है आइडियली तो मैंने इसलिए कंट्रोल एस किया. अभी देख सकते हो ये नहीं है ये वाला सर्कल. तो अभी अगर मैं गेट ऐड करूंगी और गेट चेकआउट किया अभी भी अपडेटेड 0 index. ओके तो मतलब मेरे को भी तुम्हारे जिससे इशू आ रहा है. लेट्स सी क्यों आ रहा है. Why is it happening? हमने सही किया ना. okay, काम करते हैं स्टेजिंग एरिया में देखते हैं क्या है. Let's see. Staging says कि ये ऐसा है. वर्किंग डायरेक्टरी में ऐसा कुछ भी नहीं है.
अरे आई गॉट इट, पता है अभी हम लोगों ने गलत चीज कर दी पता है, तो आप लोगों ने या करेक्ट, सो पता है अभी चीज मतलब आई गॉट की क्या इशू हुआ. देखो आइडियली ये वर्किंग एरिया में था, मतलब मेरे को गेट एड नहीं करना चाहिए था, इसको मेरे को स्टेजिंग एरिया में नहीं डालना है. तो मतलब मैं क्या बोलना चाहती हूँ, ये देखो अभी यहाँ पे मैंने लेट स्टार्ट फ्रॉम स्क्रैच. आई नो थोड़ा कंफ्यूजिंग है, आप लोग सब कुछ भूल जाओ, सब कुछ भूल जाओ. आई विल टेल यू कि क्या इश्यू था और वो वैसा क्यों आया था. तो अभी दो ही यूज केसेस है. अभी मैंने यहाँ पे कमेंट किया कि दिस इज फाइनल प्लीज चल जाओ. ओके सो ये मैंने वर्किंग एरिया में डाला है. तो एक वन ऑफ द रीजन इज आपने सेव नहीं किया था, आप सेव करोगे तो आ जाएगा. एंड द अदर रीजन इज अभी ना ये मैंने गलती से गिट ऐड कर दिया था. आइडियली मैं गिट ऐड नहीं करना है मुझे, क्योंकि मेरे को मैं वर्किंग डायरेक्टरी में हूँ, अपने वर्किंग डायरेक्टरी में हूँ मतलब कि मेरे को स्टेजिंग एरिया में कुछ डालना ही नहीं है. तो मुझे गिट ऐड नहीं करना है, मुझे क्या करना है लाइक मुझे बोलना है कि गिट, पहले याद है मैं ये गिट ऐड कर रही थी, आई डोंट नो मैं क्यों कर रही थी. तो आई थिंक आप लोग भी ऐसा ही कर रहे थे क्या, गिट ऐड आपने कर दिया. तो अभी देखो मेरे को गिट ऐड नहीं करना है, मेरे को क्या बोलना है, क्योंकि मैं वर्किंग डायरेक्टरी में हूँ ना, मुझे स्टेजिंग एरिया में अभी तक गई नहीं हूँ, मैंने अभी तक ऐड नहीं किया है. मैं बोल रही हूँ यहाँ पे जो भी है एक काम करो, स्टेजिंग एरिया से हटा दो. तो मैंने इसलिए गिट चेकआउट अनडू डेमो डॉट पी वाई किया. अभी देखो अभी जाएगा ही और अपडेटेड वन इंडेक्स बोलेगा ही. हाँ सो दिस वॉज द रीजन कि आप लोगों ने गिट ऐड कर दिया था. तो मतलब हमको कंसेप्चुअली समझा ही नहीं था कि हमने गिट ऐड कर दिया, मतलब हम स्टेजिंग एरिया में चले गए. बट आइडियली हमारा जो फर्स्ट यूज केस है ना, दैट इज दिस, कि फर्स्ट यूज केस इज दिस कि हम लोग अंडू कर रहे हैं चेंजेस वेन इन द वर्किंग एरिया. तो मैं अब मतलब वर्किंग एरिया में हुए ग्रीन है, मैंने गिट को अभी तक ट्रैक करने कुछ बोला नहीं है. सो ये एक रीजन हो सकता है, आई डोंट थिंक और कोई रीजन होना चाहिए. लेट्स सी बाकी लोग एक काम करो, जिनको इशू आ रहा था वो लोग कुछ भी और ऊपर का भूल जाओ, अभी यहाँ पे कुछ भी एक कमेंट करो एंड जस्ट टू चेक आउट, डोंट ऐड इट. निकिता मुझे एक डाउट है, मतलब आई एम आस्किंग दिस, हमने ये सेशन जब स्टार्ट किया सो वी डिड गेट ऐड डॉट राइट, मतलब हमने कुछ चेंजेस किए. जब हम चेंजेस कर रहे थे तब हम सेशन स्टार्ट किया, मतलब हमने ये टू ग्रेट रीडर्स एंड प्रिंट हेलो दीस टू लाइंस ना, यू मीन. सो हां सो लाइक अभी तक मैंने गेट ऐड डॉट नहीं किया है, मैंने सिर्फ अपने फाइल में चेंजेस किए. सो दैट मींस कि मैं वर्किंग एरिया में हूं, बराबर? आपने अभी तक गेट, हां करेक्ट, हां जैसे ही मैंने गेट ऐड डॉट किया दैट मींस आई एम इन माय स्टेजिंग एरिया. परफेक्ट, ओके. एंड अगर मुझे अब मैंने गेट ऐड डॉट कर दिया एंड आई वांट टू गो बैक, तो मैं गिट चेकआउट करूंगी. नहीं पलक, नहीं अभी सब लोगों ने यही मिस्टेक किया कि गिट ऐड करने के बाद मिस्टेक किया. मैं अभी वो वाला जो मिस्टेक किया ना वो कैसे सॉल्व करना है, ऐड करने के बाद हम वो बाद में रिजॉल्व करेंगे. अभी हमारा फर्स्ट यूज केसेस कि आपने ऐड नहीं किया है अब तक, आप लोग ये एरिया में हो वर्किंग एरिया में. हाँ. तो मतलब आपने ऐड नहीं किया है राइट, मतलब मैं, हाँ, मैं अभी तक वर्किंग एरिया में हूँ, मैंने अभी तक कुछ गिट ऐड डॉट नहीं किया. करेक्ट, तो हमारा हम अभी ये कर रहे हैं कि मैं वर्किंग एरिया में हूँ और मुझे यहाँ के चेंजेस लाने हैं, जो भी स्टेजिंग एरिया में चेंजेस थे वो कैसे लाने हैं गेट ऐड किए बिना, मतलब अभी तक गेट ऐड नहीं किया है. अच्छा, यू मीन कि मतलब इसलिए मैंने ऐड किया, मुझे अब वापस वो सब अंडू करना है. हाँ करेक्ट, मैंने ऐड किया यहाँ पे वर्किंग एरिया में बट स्टेज नहीं किया, और जो भी ऐड किया हुआ था ना पहले मेरा चेंजेस, मुझे वापस से पीछे आ जाना है. ठीक है, तो एंड आपको पता है इसलिए ही अपडेटेड 05 बोल रहा था, क्योंकि अपडेटेड 05 मतलब कि आप लोगों ने ऐड कर दिया फिर गिट बोल रहे हैं अरे आपने ऐड भी कर दिया, आपकी वर्किंग डायरेक्टरी और स्टेजिंग एरिया तो सिंक में चल रही है एकदम, कुछ डिफरेंस नहीं मिल रहा है मुझे दोनों के बीच में. तो अभी उसको ये देखो ये ग्रीन का डिफरेंस मिल रहा है, यू कैन सी ये ग्रीन चीज है, तो गिट ये ग्रीन चीज को हटा देगा. अभी यही अगर मैं गिट ऐड करती थी ना, यू कैन सी, तो ये ग्रीन चीज हट जाएगी. गिट चेकआउट सिर्फ ग्रीन चीज है मुझे वापस, ओके सेव नहीं किया था मैंने, गेट चेकआउट सिर्फ ग्रीन चीजें वापस देता है. तो ये हट गया, अभी मैं गेट चेकआउट बोलूंगी ना तो मुझे बोलेगा अरे कुछ है ही नहीं डिफरेंस, तो मैं आपको क्या दूं वर्किंग एरिया में. तो वाज इट क्लियर? चेकआउट इज यूज्ड टू अंडू चेंजेस फ्रॉम वर्किंग एरिया. ओके ठीक है, क्लियर. एनीवन एल्स? एंड वो जीरो का तो डाउट हो ही जाएगा.
एग्जैक्टली आई गॉट द मिस्टेक या सो ये बहुत अच्छा मिस्टेक था यू नो थैंक यू धनिष्ठा क्योंकि इससे ही सबका ये बहुत ये मैंने शायद स्किप कर दिया रहेगा या मतलब मेरे प्लान में नहीं था ये बताना बट ये मिस्टेक से आई होप सबको समझ गया कि हम अभी वर्किंग एरिया में और अभी तक हमने ऐड नहीं किया इसलिए हम चेकआउट यूज करते हैं एज निकिता से जस्ट मेक द चेंजेस बट डोंट एड देम या थैंक्स नवीन आई एडेड देम एंड केम बैक इट हैपेंड आई एडेड देम एंड केम बैक ओके बट आपका इशू सॉल्व हो गया था राइट Which git extension do you use? कोई extension तो नहीं है, just यहाँ पे source control का खुद से मतलब VS Code provide करता है, वही use किया। So बहुत लोगों का issue solve हो गया, I am happy. Checkout is used to undo changes from working. Checkout is used to undo changes. फ्रॉम वर्किंग एरिया ओनली का मतलब क्या हुआ कि आई होप आप समझे हो कि मतलब मैं वर्किंग एरिया पे हूँ और मुझे स्टेजिंग एरिया का चेंजेस चाहिए यू नो ये जो वर्ड्स है ना वर्किंग एरिया स्टेजिंग एरिया ये आप लोग को थोड़ा टाइम लगेगा अगड़ी थोड़ा हार्ड है डाइजेस्ट करना बट एक बार आप लोग विजुअलाइज और प्रैक्टिस करोगे और विजुअलाइज करोगे ना ऑल दिस विल बी लाइक यू नो बहुत मजा आएगा जब सच में विजुअलाइज होती है चीजें गॉट इट वंस यू यूज गेट एट डॉट हाउ टू डू या वी लर्न दिस इन वर्किंग एरिया ये चेकआउट का हो गया कि मैंने वर्किंग अभी तक हमने एक ही मिस्टेक किया है पता है इधर मैंने कुछ भी रात को लिख लिया अभी मुझे नेक्स्ट डे चाहती हूँ कि अरे यार गलत हो गया तो फिर चेकआउट अंडू डेमो डॉट पाई ओके मैंने सेव नहीं किया था माय बैड वो चला गया इतना ही किया अब तक हमने ठीक है आगे बढ़े या सो okay I'll go ahead aage bade na like okay go I got it not added sorry fine now yeah that's fine that it was actually a good mistake so if we can move ahead please do teen log yes bol do so that I get a signal ki ha jana hai aage okay okay we'll move ahead हाँ पलो नहीं समझ रहा है डाउट कैन बी रीडू इट आई थिंक ये मैंने अभी जस्ट क्लियर किया था देखो रीजन क्या है अभी सुनो आई विल रिपीट इट अगेन अभी आप लोगों ने यहाँ पे अगर कुछ डाला दिस इज समथिंग आई एम अनडूइंग ठीक है ये एक आपका कमेंट है ठीक है अभी ग्रीन का मतलब मैं वर्किंग एरिया में हूँ और गिट ने अब तक वो चीजें ट्रैक नहीं किया है ठीक है मतलब गिट ने अब तक वो चीज को ट्रैक ही नहीं किया है गिट को पता ही नहीं है मतलब इसका आपका कुछ सेव्ड ही नहीं है हिस्ट्री में तो अभी ऑलरेडी कुछ भी सेव्ड नहीं है और आप गिट को बोल रहे हो अरे ये भी हटा ही दे तो ये गिट को ना मतलब वो जो था ना वो ट्रैक में था ही नहीं सो यू कैन नॉट रीडू इट सो इसलिए बहुत लोग बोलते हैं कि अभी ये तो हमने मिस्टेक किया बट ऐसा भी हो सकता है कि मैंने कुछ यू नो यहाँ पे डाला कुछ इम्पोर्टेंट फंक्शन डाला और गलती से इसको मैंने ये मेरे साथ एक बार सच में हुआ था और मैंने गलती से इसको चेकआउट कर दिया था क्योंकि मेरे को ना चेकआउट का मतलब ही नहीं पता था तो मैंने सोचा अरे ट्राई करती हूँ ना क्या ही होगा ठीक है तो अभी मैंने चेकआउट तो कर दिया तो मैंने अपने मेंटर को पूछा था अरे मेरे से गलती हो गई अब मैं क्या करूँ तो ही ओनली टोल्ड मी दैट मीन कि अरे अभी एक काम करते हैं हर बार दैट्स वाई एवरी टाइम यू डू एनी चेंजेस गिट ऐड कर दिया ही करो क्योंकि तुम्हें ऐड के बाद तो तुम अंडू कर सकते हो राइट मतलब ऐड को गिट एक बार हिस्ट्री ट्रैक कर देता है फिर तुम कर सकते हो बट अगर आपने गिट ऐड किया ही नहीं है तो आप लोगों को यू नो गिट ऐड ही नहीं किया तो गिट को पता ही नहीं है सो व्हेन यू डू चेकआउट नो वन नोज व्हाट हैपेंड एग्जैक्टली वो सब कुछ गायब हो जाता है सो ऑलवेज ऐड योर कोड इवन इफ इट्स अ मिस्टेक क्योंकि मिस्टेक हम अंडू कर सकते हैं राइट सो आई होप आई क्लियर योर डाउट विशाल पटेल ही सेज यस फॉर रीडूइंग क्या आई डोंट थिंक ओके विशाल विल वेट फॉर योर लाइक बाद में आप डालोगे तो हम आगे मतलब हम आगे बढ़ते हैं आप रीजन डाल देना देखते हैं फिर तो ये हो गया अभी आगे बढ़े ओके आप लोगों ने यस भी बोला था या सो हमने एक मिस्टेक तो कर दिया अभी सेकेंड मिस्टेक इज कि ओके यहाँ तक सब क्लियर था ओके अभी एक काम करते हैं अभी बहुत लोगों ने पूछा अरे अभी तो आपने ऐड करके बिना ये सॉल्व किया ना एक काम करो
मैं आपको बोलता हूँ कि एग्जाम्स है, पढ़ाई करो, ठीक है? अभी आपने बोला कि अभी आप मेरे को ये करके बताओ कि गेट ऐड किया ना, ओके, सेव नहीं हुआ था। तो अभी अभी का यूज केस पता है क्या है? अभी का यूज केस मैं डायग्राम से एक्सप्लेन करूं, अगर अभी का यूज केस ये है कि मैंने यहाँ पे एग्जाम्स है का फंक्शन लिखा, दिस इज सम अनवांटेड चेंज वर्किंग एरिया में तो लिख लिया, लेकिन एक और मिस्टेक हो गई मुझसे कि मैंने ये स्टेजिंग एरिया में भी ऐड कर दिया, करंटली स्टेज। बट मतलब इसमें एक अच्छी चीज है कि मेरा जो कोड है ना, वो जो कमिटेड कोड था, याद है, कमिटेड कोड में कुछ नहीं है, आप लोग को याद हुआ होगा तो हमने सिर्फ इतना ही कमिट किया है आज तक, ठीक है? मतलब ये कुछ भी हमने कमिट या कुछ भी नहीं किया है, राइट? सो कमिटेड कोड इतना ही है मेरे पास। तो अभी अगर मैं दिखाऊं, तो अभी ना हम लोग को क्या करना है, हम लोगों ने जो भी चीजें ऐड की ना, अभी अभी आप लोगों को शायद समझता भी रहेगा कि मेरे को क्या करना है। अगर मैं गेट चेकआउट करूंगा तो मेरे को वो करके तो नहीं देगा, बिकॉज दिस वर्किंग एरिया एंड स्टेजिंग एरिया बोथ आर इन सिंक विद ईच अदर, ठीक है? तो मैं गेट चेकआउट तो नहीं कर सकती, मुझे क्या करना है, मुझे ये जो लास्ट स्टेज एज वेल एज कमिटेड कोड है ना, आप लोग को अगर याद होगा तो लास्ट स्टेज एज वेल एज कमिटेड कोड इज दिस कंटेंट ऑफ हेलो डॉट पी वाई, ये दो लाइन ही थी मेरी कमिटेड कोड। तो अभी मुझे क्या करना है, एग्जाम्स का ये जो मैंने ऐड कर दिया ना गलती से, मुझे इसको, ये मेरी गलती हो गई, अरे एग्जाम्स पोस्टपोन है तो अभी पढ़ाई नहीं करनी, मुझे जो कमिटेड कोड था मुझे वापस से स्टेजिंग एरिया में वो चीज़ लेके आनी है, एंड देन स्टेजिंग एरिया से फिर से वो वर्किंग एरिया में भी लेके आनी है। अभी किसी ने तो पहले डाउट पूछा था कि हम कमिटेड कोड को डायरेक्टली वर्किंग एरिया में ला सकते हैं क्या, तो आप खुद ही सोचो, अगर आपने इसको लाइक ये वाला और ये वाला अगर सिंक में हुआ और ये स्टेजिंग एरिया सिंक में नहीं हुआ, लाइक आपने स्टेजिंग एरिया को ही नहीं बताया कि क्या है, तो फिर मतलब थोड़ा मतलब बहुत मिस्टेक्स हो ही जाएंगी। तो गिट ये अलाउ नहीं करता कि आप डायरेक्टली इधर जाओ, गिट क्या बोलता है, काम करो, ये जो लास्ट स्टेज एज वेल एज कमिटेड कोड है ना, वो पहले स्टेजिंग एरिया में लेके आओ, मतलब कि ये मैंने ऐड कर दिया है, तो अभी जो लास्ट कोड एज वेल एज ये इतना था ना, वो पहले उतना स्टेजिंग एरिया में लेके आओ, फिर स्टेजिंग एरिया में जो चेंजेस आए वो तो आपको आता है ना, वर्किंग डायरेक्टरी में कैसे लेके आते हैं जो भी स्टेजिंग एरिया में चीजें हैं गेट चेकआउट करके, तो हम एक बार देखते हैं, करके देखेंगे तो शायद ज्यादा क्लियर होगा। सो अभी देखो, गेट रीसेट हेड हेलो डॉट पी वाई क्या करता, अब एक मिनट, पहली बात तो हेड क्या होता है, हेड विल बी, ये देखो मैं आपको दिखाती हूँ, git log मतलब हिस्ट्री बताता है मुझे कमिट्स का, तो आप लोग देख सकते हो कि ये जो हेड है ना, हेड पॉइंट करता है जो मेरा, जो ये देखो, इफ माई फर्स्ट कमिट यो, ये वाला जो कमिट था ना, हेड यहाँ पे पॉइंट करता है, सो हेड इज समथिंग जो एकदम रिसेंट वाले कमिट पे पॉइंट करता है। एंड इफ़ यू ऑल रिमेंबर, ये कमिट में क्या कोड था, ये कमिट में ये वाला कोड था, सिर्फ इतना। तो अभी मुझे क्या करना है, मुझे स्टेजिंग एरिया वाला लाइक एक सेकंड मुझे क्या करना है, मुझे यूज केस समझा क्या है, यूज केस इज नथिंग, इट्स वेरी सिंपल, यहाँ पे वर्किंग एरिया में जो कोड था मैंने ऐड भी कर दिया, बट नाउ आई लाइक, बहुत लोगों को इशू आया था और क्वेश्चन भी आया था कि अरे अगर ऐड कर दिया फिर क्या करेंगे, अगर ऐड कर दिया तो एक काम करते हैं, जो कमिटेड कोड था ना, हम उसको वापस से इधर लेके आते हैं और यहाँ से वापस से उधर लेके आता है। सो यूज केस समझा सबको कि कर क्या रहे हम एग्जैक्टली, नो इट वॉज यस, ओके ठीक है, एक बार मैं करके ही दिखाती हूँ फिर मैं क्वेश्चन पूछती हूँ। अब ये काम करते हैं, आप लोगों को अगर याद होगा तो ये डिफाइन एग्जाम्स मेरा ये है, राइट, गेट ऐड का पार्ट। तो अभी मैं क्या करती हूँ, गेट रीसेट, मतलब एक मैं बताती हूँ क्या है इसका मतलब। सो अगर मैंने, आप लोग देख सकते हो यहाँ पे, ओके एक काम करते करके दिखाती हूँ, गेट रीसेट डॉट पी वाई, तो इससे क्या हुआ आपको पता है, इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि ये जो कमिटेड एरिया का कोड है ना, वो स्टेजिंग एरिया, वर्किंग डायरेक्टरी अभी भी चेंज नहीं होगी, वर्किंग डायरेक्टरी ऐसी ही होगी, ये जो स्टेजिंग एरिया की चीज है ना, ये मतलब स्टेज, मतलब वेट लेट मी शो यू इन द डायग्राम, अभी गेट रीसेट ऐड किया ना, तो आप लोग देख सकते हो पहले ये जो स्टेजिंग एरिया में चीज थी वो अलग थी, कमिटेड एरिया में चीज अलग थी, वर्किंग एरिया और स्टेजिंग एरिया की चीज मैच हो रही थी। जैसे ही मैंने गेट रीसेट हेड अलो डॉट पी वाई किया, वैसे क्या होगा, लास्ट स्टेज एज वेल एज कमिटेड कोड और स्टेजिंग एरिया भी देखो सेम ही हो गई,
मतलब स्टेजिंग एरिया और हेड आर बोथ इन द सिंक, यहाँ पे दे वर नॉट इन द सिंक. सो अगर मैंने ये किया ना, यू कैन सी, एक सेकंड ना, किसी को कोई डाउट आ रहा है क्या कि ये स्टेजिंग वर्किंग बहुत फास्ट जा रहा है, आई मीन समझ रहा है ना वो डिफरेंस क्या है? ठीक है ठीक है ठीक है. तो ओके, अभी क्या हुआ कि मैंने गेट रीसेट हेड अंडू, लाइक अभी क्या किया मैंने ये कमांड से, गेट रीसेट हेड अंडू हेड, अभी सबको समझा हेड वाज दिस जो माय फर्स्ट कमिट पे पॉइंट कर रहा था. लॉजिकली सोचेंगे तो ये कमांड अगर मैं इंग्लिश टर्म्स में लेके आऊं तो मैं बोलती हूँ जो हेड है ना, एक काम करो ये फाइल में जहाँ हेड पॉइंट कर रहा है ना वो रीसेट कर दो, मुझे वापस दे दो वो. बट ये सिर्फ आपको मैंने रीजन बताया कि वो वर्किंग डायरेक्टरी में सीधा नहीं कर सकता, हमको स्टेप बाय स्टेप पीछे जाना है. तो वो पहले स्टेजिंग एरिया में करेंगे हम लोग, फिर आगे बढ़ेंगे. तो गेट रीसेट हेड अंडू डेमो डॉट पी वाई किया मैंने, तो आप लोग देख सकते हो कि मेरे वर्किंग डायरेक्टरी में अभी तक ये नहीं गया. बट आप लोग ये देख सकते हो कि अभी ये अनट्रैक हो गया, लाइक ये स्टेज मतलब स्टेजिंग एरिया चेंज हो गया, स्टेजिंग एरिया वापस से ऐसा हो गया पहले जैसा, बट वर्किंग एरिया ये है. तो अगर मुझे ये डायग्राम से हमने देखा था क्या था कि ये और ये दोनों मैच हो गए, ये लोकल रिपोजिटरी है मेरी जहाँ पे कमिट्स है मेरे, और मेरी स्टेजिंग एरिया, ये दोनों मैच हो गई. तो अभी ये दोनों मैच हो गई, अभी हम लोग क्या करेंगे, हमको कैन समवन टेल मी कि मेरे ना अभी मेरी जो वर्किंग डायरेक्टरी है ना उसमें सम अनवांटेड चेंज है, बट मेरी स्टेजिंग एरिया एकदम मस्त यू नो सही हो गई है. तो मुझे क्या करना है, स्टेजिंग एरिया से वर्किंग एरिया पे फिर से कोड को पीछे लेके आना है. तो कोई मुझे बता सकता है क्या मैं कैसे करूँगी? इफ यू ऑल रिमेम्बर कि हमने पहले नो एग्जाम्स यहाँ पे था बट वर्क स्टेजिंग एरिया पे नहीं था, और मुझे यहाँ से वहां तक जाना था. कोई कमांड बता सकता है क्या व्हाट आई कैन डू? आई विल एक्सप्लेन स्टेटस इन सम टाइम, गिव मी सम टाइम, आई विल टेल यू. चेकआउट परफेक्ट, यू नो चेकआउट ही सही है, लाइक अभी थोड़ा भरोसा है तुम लोग को, समझ रहे, वेरी नाइस. सो अगर मैंने चेकआउट, जिनको नहीं समझा ना डोंट वरी, बाद में हमको मैसेज भी कर दोगे आप लोग, हम लोग वो सॉल्व कर देंगे डाउट. तो मैंने चेकआउट किया, सो विल सी द मैजिक, आई होप दैट मैजिक कम्स. हाँ, तो स्टेजिंग एरिया और वर्किंग डायरेक्टरी अभी दोनों सिंक में आ गई. सो यू कैन सी ये डायग्राम में कि दिस सम अनवांटेड चेंज वो सब चला गया, और ये ऑल ऑफ देम आर इन द सिंक एंड एवरीवन इज हैप्पी फॉरएवर. सो दिस वॉज द, आप लोग भी आई थिंक, आई होप हैंड्स ऑन कर रहे हो तो शायद आप लोगों को अभी देखो अभी कुछ भी चेंजेस नहीं है, एवरीथिंग इज इन द सिंक. सो हैंड्स ऑन कर रहे हो तो शायद आप लोग को समझता भी होगा सब कुछ. ओके, सो आई विल गो विद द डाउट्स वंस एंड देन विल स्टॉप. यू टोल्ड गिट चेकआउट वर्क्स बिफोर वी डू गिट ऐड, करेक्ट. एंड जस्ट नाउ यू टोल्ड टू ब्रिंग द कोड फ्रॉम स्टेजिंग एरिया टू वर्किंग एरिया. ओके ओके, नाइस डाउट. देखो पार्थ, मैंने बोला था कि ये देखो रुको, अभी मतलब ये यहाँ तक तो आई होप क्लियर था पहले जो बोला था मैंने कि गिट चेकआउट ऐसा करते हैं, ठीक है, स्टेजिंग एरिया से वर्किंग एरिया. अभी पता है आपको क्या हुआ पार्ट, ये जो कमिटेड कोड था ना मेरा, कमिटेड कोड में मेरे को ये था, वेट, कमिटेड जो मेरा जो भी मेरा कमिटेड कोड था ना, जो मेरा हेड था वो इधर पॉइंट कर रहा था, टू ग्रीट रीडर्स ऐसा सब पे पॉइंट कर रहा था, और जो मेरा स्टेज्ड कोड था ना वो पॉइंट कर रहा था, मतलब जो स्टेजिंग एरिया में कोड था वो टू ग्रीट इक्वल टू रीडर्स तो था ही उसमें, और उसमें एक और चीज थी, वो थी कि क्या था, एग्जाम्स हैं पढ़ाई करो समथिंग ना, तो उसमें ये भी एक कमेंट या कोड जो भी था, तो स्टेज कोड में ये सब था. फिर और वर्किंग एरिया में क्या था, वर्किंग एरिया में ये था, वर्किंग एरिया में ये था, क्या था कि हाँ वर्किंग एरिया और स्टेजिंग एरिया सेम था क्योंकि मैंने गेट ऐड कर दिया था, रीडर्स एग्जाम्स हैं पढ़ाई करो, ठीक है. अभी तक का फ्लो ये था, कमिटेड कोड ये था, स्टेज कोड ये था, और वर्किंग एरिया में ये कोड था. तो अभी क्या हुआ, मेरा फर्स्ट जो कमिट जो एक सेकंड, तो अभी मैंने फर्स्ट क्या किया, मैंने गेट गेट रीसेट हेड हेलो
सॉरी हेलो में अनडू डेमो डॉट पी वाई किया, तो इससे क्या हुआ पता है, इससे हेड, आप लोगों को पता है हेड मेरा यहाँ पे पॉइंट कर रहा था, आई डोंट नो इफ आई कैन यूज एरोज और समथिंग, तो दिस इज वेयर माई हेड वॉज पॉइंटिंग. तो अभी मैंने जैसे ही बोला ना कि, और ये मैंने ऐड कर दिया है, मतलब अभी तक हमने क्या किया है, याद है हमने एग्जाम से पढ़ाई करो को सिर्फ ऐड किया था, इसलिए वो स्टेजिंग एरिया में दिख रहा है और इसलिए हमको वो कमिटेड कोड में नहीं दिख रही है वो चीज. तो अभी मैंने जैसे ही किया गेट रीसेट हेड अनडू डेमो डॉट पाई, इससे क्या होगा, वो बोल रहे हैं कि एक काम कर स्टेज्ड कोड में जो भी हेड में है ना वो सारी चीजें लेके आ, मेरे को ये सब नहीं चाहिए, मेरे से गलती हो गई भाई, एग्जाम्स है बट पोस्टपोन हो गए, नहीं चाहिए मुझे. तो जैसे ही मैंने ये कमांड रन किया गेट रीसेट हेड अनडू डेमो डॉट पाई, तो ये चीज हट जाएगी एंड इट विल बी सिमिलर, लाइक ये दोनों जो चीजें है ना टू ग्रीट इक्वल टू रीडर्स, ये दोनों सेम हो जाएंगे, कमिटेड कोड और स्टेज्ड कोड यूजिंग दिस. तो अभी पार्थ तुम्हारा डाउट ये था कि बहुत कंफ्यूजिंग है कि चेकआउट कब यूज करना है. देखो याद है मैंने बोला था कि अभी इससे लाइक फर्स्ट कमांड से ये चीज हुई, ठीक है अभी अभी तक, लेकिन मेरे को ना वर्किंग एरिया में भी नहीं थे ये एग्जाम्स ऑब्वियसली ना, अगर मैं चाहती हूँ कि स्टेज्ड कोड में एग्जाम्स नहीं है तो यहाँ पे भी नहीं होंगे ना वर्किंग एरिया में, मैं चाहती हूँ ये जो ये था ना कमिटेड कोड वो यहाँ पे वापस आ जाए, तो इसलिए मैंने वर्किंग एरिया में क्या किया, यहाँ पे मैंने वर्किंग एरिया में, मतलब आपको याद है मैंने पहले भी बताया था कि अगर स्टेज्ड कोड है चेकआउट करना है, और अगर मतलब अगर मुझे स्टेज्ड कोड को और वर्किंग एरिया को इन दोनों को सिंक में लाना है, तो हमने इसके जस्ट पहले ही ये यूज केस पढ़ा था कि हम लोग चेकआउट करते हैं. अगर आपको याद है तो ये डायग्राम में देख लो एक बार कि स्टेज्ड कोड एकदम मस्त है और वर्किंग कोड में अभी तक थोड़ा कचरा है, तो मैं चेकआउट यूज कर सकती हूँ सो दैट स्टेज्ड और वर्किंग दोनों सिंक में आ जाए. दिस इज द सेकेंड स्टेप दैट वी आर डूइंग. सो अगर मैंने गिट चेकआउट किया अनडू डेमो डॉट पाय, पार्थ मैंने पहले सही बोला था कि ऐड करने के बाद आप चेकआउट नहीं कर सकते, मतलब ऐड करने के बाद चेकआउट में अपडेटेड जीरो बोल रहा था, इसलिए मैंने पहले क्या किया, पहले स्टेज्ड कोड और कमिटेड कोड इन दोनों को सिंक में लिया. अभी सेकेंड स्टेप में मैं स्टेज्ड कोड और वर्किंग एरिया इन दोनों को सिंक में लूंगी. तो जैसे ही मैंने गिट चेकआउट किया, ये जो वर्किंग एरिया है वो मेरे स्टेज्ड कोड के साथ सिंक में आ जाएगी. सो नाउ मेरे को सब कुछ सिंक में चल रहा है. सो दिस इज व्हाट आई कैन एक्सप्लेन यू अभी के लिए. पार्थ अगर क्लियर है तो आई होप यू कैन से, या नहीं आई विल टेल यू लेटर बाद में. कैन यू एक्सप्लेन गिट स्टेटस इज नथिंग बट वो मुझे बताता है कि अभी एग्जैक्टली क्या हो रहा है, लाइक मेरा कहाँ पे है सब कुछ, वर्किंग एरिया में क्या है, स्टेजिंग एरिया में क्या है. तो अभी सिंस सब कुछ क्लियर है तो ये मुझे बोल रहा है ऑन ब्रांच में नथिंग टू वरी, लाइक नथिंग टू कमिट, वर्किंग मीन कुछ और किया तो वो मुझे स्टेटस पे, आई थिंक ये सारे होम कमांड्स होंगे बाद में. तो अभी वो बोल रहा है स्टेटस में गई तो वो बोल रहा है कि आपने अभी तक स्टेज नहीं किया, और जैसे ही मैंने गिट ऐड डॉट किया और फिर मैंने स्टेटस देखा तो वो मुझे बताएगा कि आपने ठीक है डाल दिया, उसको स्टेज पे डाल दिया, अभी आपको अगर कमिट करना है तो कमिट भी कर दो. फिर कमिट करूंगी तो वो मुझे बोलेगा कि सब कुछ सही है, मतलब स्टेटस बेसिकली बताता है कि मेरे कोड में मैंने क्या क्या स्टेजिंग बाकी है, क्या क्या कमिटिंग बाकी है एंड ऑल दोस थिंग्स. फिर कैन यू एक्सप्लेन गिट स्टेटस आई डिड, सो व्हाट आर वी डूइंग विद गिट रीसेट व्हाट वी आर डूइंग इज हम लोग कमिटेड कोड को स्टेज, मतलब मेरे से जो स्टेज्ड कोड में गलती हो गई वो मैं बोल रही हूँ भाई गलती हो गई मेरे को वापस दे दे जो भी तेरे पास था, तो मुझे वापस उसने दे दिया गिट रीसेट से. और उसको कैसे पता चलेगा कि क्या वापस देना है जहाँ हेड पॉइंट कर रहे हैं, आप लोग थोड़ा और एक्सप्लोर करोगे तो ये भी चेंज होता रहता है. स्टेजिंग टू वर्किंग यूज चेकआउट, स्टेजिंग टू वर्किंग यूज चेकआउट, परफेक्ट, ओके गॉट इट, फाइन थैंक्स, नो प्रॉब्लम, आई विल मूव अहेड. सो व्हाट इज, एक सेकंड, what if we change the file name in our PC and try to do checkout or reset? If you will try to change, I think तुमको error देगा वो, क्योंकि वो add, फिर आपको git add करना पड़ेगा बताने के लिए पहले कि मैंने file का नाम भी change किया है. Why is git log not tracking the changes that are made to the repository manually from GitHub? क्योंकि आपने commit किया, I hope आपने commit किया रहेगा, तो commit का तो वो आपको दिखाएगा ही git log, तो maybe आपने commit miss कर दिया रहेगा करना. So basically checkout sync working
and staging and recent scene staging and one second I'll go one by one. What was the last topic? Actually ये बहुत session बड़ा हो गया. I'll stop यहाँ पे and maybe PPT share करूँगी and we'll go आगे. Checkout sync working and staging. I committed from GitHub. Prathamesh, I'll come on Slack and clear your doubt. Prathamesh and Shreyas, मैं आती हूँ Slack पे और doubt clear करती हूँ ये. अभी के लिए बाकी लोगों के लिए I hope हमने अभी तक मैं एक बार just last I'll take 2 minutes and just we'll rewind it up. हमने एजेंडा में जो था हमने यहाँ तक चीज़ें कवर की. ये तीन चीज़ें हैं ये हम मैं स्लैक पे एक अच्छा मैसेज भेज दूंगी जो आप लोग कर सकते हो फिर वो फॉलो. वर्किंग एरिया मतलब अभी तक आपको एटलीस्ट इतना तो समझा कि गिट चेकआउट कब करना है और गिट रीसेट कब करना है. गिट रिवर्ट और रीसेट के थोड़े टाइप्स है वो हम बाद में देखते हैं. आई होप ये क्लियर है. वर्किंग एरिया स्टेजिंग एरिया रिपॉजिटरीज ऑल दोस थिंग्स एंड हमने वर्किंग एरिया में कुछ झोल किया और स्टेजिंग एरिया से लेके आना है. फिर नेक्स्ट टाइम हमने स्टेजिंग एरिया में कुछ झोल किया और हमको रिपॉजिटरी से लाइक कमिटेड एरिया से कुछ लेके आना है. पार्थ को ये डाउट था तो वी ट्राई टू क्लियर इट आउट. ये लास्ट में आई डोंट थिंक टाइम बचेगा हमको तो हम लोग ये वाले थोड़े से स्लाइड्स है वो मैं मैसेज भेजती हूँ या देखते हैं क्लियर करते हैं वो बाद में. ठीक है सो फाइनली इतना तो ठीक है. मैं जो डाउट्स है वो अभी स्लैक पे आती हूँ बिकॉज और भी सेशन है. आई हैव ऑलरेडी यू नो एक्सटेंडेड द लिमिट बहुत सारा. पलक डन. पलक यू देयर? यस यस हेलो. हाँ तो आई गेस ये हमारा ब्रेक टाइम था पर हम इसको यूज कर रहे हैं. एक दो चीजें बताऊंगी. I think Palak का कुछ issue है. She'll connect back 1 minute just. पलक तेरा म्यूट है फर्स्ट मीटिंग में अनम्यूट कर देना. ओके ओके ठीक है. तो एक मिनट में अनम्यूट था. आई एम सॉरी फॉर ऑल दैट कंफ्यूजन. हाँ तो मैं अपडेट देती हूँ कि अभी तक क्या हुआ है और आगे क्या होने वाला है. स्केड्यूल के हिसाब से हम काफ़ी लेट हैं बट आई गेस फर्स्ट मीट था सो सॉरी फॉर दैट. अभी आइडियली ब्रेक टाइम है पर हम थोड़ा एक्सटेंड करेंगे इसको सो दैट एक हैंग आ जाए. सो अभी मैं आपको बता देती हूँ कि क्या होने वाला है फॉर हाफ एन आवर एंड देन वील टेक अ ब्रेक एंड देन वील गेट बैक.
Is that fine with everybody? Sabko break abhi chahiye. Half an hour ya 15-20 minutes if all of you cooperate. We'll finish one session of making a pull request. Okay, I assume you all are cooperating. So, अभी तक आपने इंट्रोडक्शन टू ओपन सोर्स देखा, उसके बाद अनडूइंग चेंजेस, ये एक कमांड्स के साथ आपने हैंड्स ऑन किया था. उसके पहले मैं बता दूं कि ये एक एक्सेल शीट की लिंक है जो मैंने स्लैक पर दी है. स्लैक पर भी मैं एक दो चीजें क्लियर करना चाहती हूँ सबसे. मैंने ओपन सोर्स डे का चैनल बनाया है, दैट इज स्पेसिफिकली फॉर सॉल्विंग टूडेज डाउट्स. सो डोंट आस्क क्वेश्चंस एंड डिस्कस ओपन सोर्स. ओपन सोर्स डे इज फॉर टूडे, सो आस्क ऑल योर क्वेश्चन हियर. जनरल पे भी प्लीज मत पूछो. आई नो आई एम ओनली शेयरिंग माई अपडेट्स ऑन जनरल बिकॉज देर आर सो मेनी पीपल ऑन जनरल एंड दे हैव नॉट येट जॉइंड ओपन सोर्स डे चैनल. सो प्लीज डाउनलोड द स्लैक डेस्कटॉप ऐप एंड यूज द चैनल इफेक्टिवली. ओके, इनफ ऑफ दिस. गेटिंग बैक टू हेलो. Yes. Okay, got it. Actually, I refrain to use @ channel every time because I think it would be disturbing everyone. But okay, if all of you allow, I'll be using @ channel every time so that you get a notif. Okay, got it. Okay. Yeah, sure. So I will do @ channel from now on. Theek hai. So this link that I'm showing here is the Excel sheet link that you can see. Okay, why is this link here? You have to write your name, your branch, and what is open source. How much did you understand with that? PR जो अभी हम सीखने वाले हैं, अनडूइंग चेंजेस. सो बेसिकली ये शीट एस वाइज टी वाइज फाइनल ईयर सबके लिए अलग अलग है. ये क्यों इम्पोर्टेंट है, ये फॉर्मेलिटी है क्या? नहीं, ये फॉर्मेलिटी नहीं है. हमें हम चाहते हैं कि जो भी आ रहे हैं ये मीट में उनका कोई आउटपुट हो आफ्टर यू नो लीव द मीट. सो इफ वट एवर यू आर नॉट अंडरस्टैंडिंग, कुछ भी प्रॉब्लम हो, रेट अकॉर्डिंग टू दैट आउट ऑफ 5 सो दैट वी कैन गेट बैक टू यू इन ऑर्डर टू मेक श्योर कि वो आपने अगर 3 रेट किया या 4 रेट किया है तो क्यों नहीं 5 हुआ. ओके, सो अगर आप लोग अपना संडे का टाइम स्पेशली डिवोट कर रहे हो, सो मेक श्योर करो कि यू मेक द मोस्ट आउट ऑफ दिस. सो ये शीट पे जाके प्लीज एस वाइज टी वाइज फाइनल ईयर्स के हिसाब से अपना नाम और जो भी आपको रेटिंग लग रहा है आउट ऑफ 5 प्लीज अपडेट कर देना. ठीक है, नाउ विल बिगिन विद द एग्जैक्ट सेशन दैट वी वॉन्टेड टू. तो आप लोग ने इनिशियली ओपन सोर्स का डिस्क्रिप्शन देखा रहेगा, तो यू गॉट टू नो अबाउट ओपन सोर्स की ओके द रेपोजिटरीज विच आर फ्रीली अवेलेबल ऑन वेरियस प्लेटफॉर्म्स एंड यू कैन यू नो कॉन्ट्रीब्यूट टू देम. बट वेन डू यू रियलाइज दैट एम आई रेडी टू स्टेप इन टू ओपन सोर्स? हाउ डू यू कम टू नो दैट? इज देर एनी स्पेसिफिक थिंग्स दैट यू शुड लर्न इन ऑर्डर टू यू नो बी फेमिलियर विद ओपन सोर्स? So if I have to say the prerequisites, there are these are the things: Git, knowledge of Git. Hence, we are focusing on you know using the Git terminal, getting familiar with the Git commands, a programming language. Because see, the repository that you will work on that will require certain programming language or tech stack specifications, right? So just two things: you should have basic knowledge of using Git, GitHub. And the tech stack that you are familiar with, you should know that, because when you see the source code or on the GitHub repositories, you should understand what is written there, right? So open source ke liye prerequisites agar kahin to git commands aane chahiye, jo ki hum aaj is session se try kar rahe hain ki aapko samjhe. Abhi Nikita ne jo session liya wo kuch git commands the, aage session honge wo bhi git commands honge, so that aap log effectively open source mein contribute kar pao. ओके, सो हाउ डू वी स्टार्ट कॉन्ट्रीब्यूटिंग? अच्छा, अभी ये सेशन थोड़ा ईजी सेशन है. यहाँ पर हम ज़्यादा गिट कमांड्स यूज नहीं करने वाले हैं. वील जस्ट अंडरस्टैंड कि ओपन सोर्स में कॉन्ट्रीब्यूट स्टार्ट कैसे करते हैं. ठीक है, सो दिस देयर इज समथिंग कॉल्ड एज अ पुल रिक्वेस्ट. नाउ मेनी ऑफ यू माइट बी फेमिलियर विद दिस पुल रिक्वेस्ट. यूजली वी कॉल इट एज PR. यू विल सी हियर इट मेनी टाइम्स, PR.
So please drill it in your mind, pull request, okay? So ये कैसे करते हैं? उसके पहले एक basic terminologies आपको पता होनी चाहिए. When you step into open source, there is something called as FOSS. So FOSS का full form है free and open source software. What is a repository? So repository is where you store all the data and it is managed. Pull request, जो अभी हम सीखने वाले हैं. Issue, fork, clone. These are the terminologies that you should know when you are a beginner with open source. Okay? So pull request पे जाते हैं. Pull request is a method of submitting contributions to an open development project. ठीक है, मैं इसका एक सिंपल एग्जांपल देती हूँ. सपोज आई एम एन ऑर्गेनाइजेशन एंड मैंने एक प्रोजेक्ट बनाया है, एक फुल स्टैक प्रोजेक्ट बनाया है. एंड व्हाट आई डू इज आई टेल VJTI स्टूडेंट्स की ओके, कैन ऑल ऑफ यू यू नो टेक दिस प्रोजेक्ट एंड डू सम चेंजेस एंड गिव मी अ बेटर वर्जन ऑफ माय प्रोजेक्ट. तो आप लोग कैसे दोगे? आप लोग सब डिस्कस करोगे, टीम्स में जाओगे और करोगे. इससे बेटर वे है कि मैंने जो प्रोजेक्ट दिया एंड मैंने बोला कि दिस प्रोजेक्ट इज अवेलेबल टू ऑल VJTI स्टूडेंट्स, यू नो, टू टेक देयर आइडियाज, कॉन्ट्रीब्यूट इन एंड टेल मी कि क्या है. तो आप लोग मुझे वो कैसे बताओगे? उसका एक प्रोसेस होता है. सो दैट प्रोसेस इज थ्रू अ पुल रिक्वेस्ट. सो एज आई टोल्ड, मेरा एक प्रोजेक्ट है, मेरा एक ओपन डेवलपमेंट प्रोजेक्ट है जिसपे आप लोग मुझे अपने कॉन्ट्रीब्यूशंस दोगे थ्रू अ पुल रिक्वेस्ट एंड इट विल डिपेंड ऑन मी. सो एट द एंड व्हाट विल हैपन इज आई गिव अ प्रोजेक्ट टू ऑल ऑफ यू एंड मैंने बोला ठीक है, नाउ ऑल ऑफ यू आर फ्री टू टेक दिस प्रोजेक्ट, do all your changes and give me a new project, a better version of my project. So uske baad mujhe mere repository pe I guess 15-20 pull requests aayenge saying okay, xyz person did this changes, abc person did this changes. So what I can do as a owner of the repository, I can select the best ones and I can merge them into my original repository. Okay, so this is a pull request. So it is a method of submitting contributions to an open project. And usually you find those projects on GitHub. So GitHub ka use abhi tak, like I'm not saying this for majority, but kuch log, hum log sirf, you know, college projects ke liye karte hain. But there is something more that we can apply the usage of. So, theek hai. So as I told you, aapko kuch terminologies pata chalengi. So FOSS, free and open source software. Repository का मतलब आपको पता चला, आप लोग use करते ही होंगे सब लोग GitHub. Pull request मैंने अभी बताया, it is a method of submitting your contributions to an open project. Issue, fork, clone, इसके बारे में अब चलते हैं. So fork a repository. So इससे क्या होता है ना, when there's a specific button on GitHub, you see, which is called fork. तो उससे fork करोगे तो वो same repository आपके GitHub अकाउंट में आ जाएगी. एंड देयर इज समथिंग कॉल्ड एज क्लोन. सो क्लोनिंग करने से वो रिपोजिटरी के पूरे सोर्स कोड्स जो भी है वो सब आपके लोकल मशीन, आपके पीसी में आ जाएंगे. तो दीज आर द टू डिफरेंसेस बिटवीन फोर्क एंड क्लोन. ओके, तो ये सब मैंने क्यों बताया, फोर्क, क्लोन, इशू, ये सब हम क्यों यूज करेंगे? पुल रिक्वेस्ट करते वक्त ये सब देयर इज अ स्टेप, as I told you, defined steps hain which we do in order to create a pull request. Hence, ab hum jaate hain hamari repository pe. So, agar hum start kare, like open source karna hai, to kya karna hai? You have to find a repository. As I told you in that example, main aapko dungi ek repository, fir aap sab students apne apne changes karke mujhe doge. So, you have to basically find a repo. Okay, once that is done, you have to fork that repo. ठीक है, तो मैं बताती हूँ. सो अभी के लिए मैं बोल रही हूँ दिस इज आर रिपोजिटरी. ठीक है, इसकी लिंक मैंने स्लैक चैनल पे दी है, #opensourceday पे. वहां पे आप जाके आपको ये रिपोजिटरी मिल जाएगी. आफ्टर दैट व्हाट यू डू व्हेन यू फाइंड द रिपोजिटरी, सो अभी हम लोग इन टू द ओपन सोर्स स्टेप्स पे हैं. ओके, सो यू फाइंड द इशूज. मैंने क्या बोला, फोक एंड फाइंड द इशू. सो इशूज टैब दिख रहा है यहाँ पे सबको. सो देयर इज, सो यहाँ पे इशूज हैं बेसिकली. आप लोग सब इस रिपोर्ट पे जा सकते हो एंड देख सकते हो. एक सेकेंड, व्हाट इज द इशू? एम आई ऑडिबल? ओके, ठीक है. सो आई हैव शेयर्ड द लिंक, ऑल ऑफ यू कैन ओपन दिस लिंक. आई डोंट नो व्हाई.
Palak, actually, I think you're not audible in the second meeting, so just check. Because people are saying no, that you're not audible. I have kept my mic on in both the meetings. Acha, can all of you open this repository in your PC? Is it done? Am I audible in both meetings? Can one of you confirm? Okay. Thank you. Is this the problem with everyone that this repository? Mehdi, can you share your screen once, because now we'll show the hands-on steps. Yeah, yeah. Close your screen. I'll present mine. Yeah, sure. Palak, I've shared my screen. Yeah, can we go to the repository of DSC VJTI? Are all of you there? Okay, now that all of you are there, you will see the issues tab there, second column. So go over there and you will find some issues. So these are the issues that the repository owner wants to be solved, right? So before that, we will first fork the repository. So there's a fork symbol here, top right mein. Can all of you fork the repository if all of you are on the link? The number should increase if I can see all of you forking the repository. Currently it's just 14, but if all of the meet participants fork, it should increase, right? We will be doing this together, so I request all of you to go to the repository, fork it. Are all of you forking? Can I know here, please, in the chat section? Okay. Okay, so we have forked the repository. Next. Okay, can now that we have forked the repository, we will clone it. Okay, so Mehdi, can you clone the repository once? So for cloning the repository, you can see the green color code button. You have to copy the link and paste that in your Git terminal and say git clone your link. So go in your terminal, git, and in the git clone your link. Okay, wait. Mehdi, as you rightly pointed out here, see, after you fork the repository, there will be two copies of the same repository available. One will be DSC VJTI and one will be your own forked copy, right? You can see a forked copy saying your name / open source workshop. So cloning may, you have to remember that you don't have to fork the original repository. Sorry, you don't have to clone the original repository. You have to clone your repository that you have forked. So as you can see, Mehdi had forked this repository. Now Mehdi is cloning his repository. Are we done?
can I know in the comment section if we are done cloning the our own repository of okay. Okay, by the way, when we end this session, you will be creating a pull request, okay? So I hope that is interesting to know. And okay, all of you have cloned the repository. Now, Mehdi, can we go to the repository and make some changes? So now, wherever you have cloned your repository, open that in your... Once you open it, okay. So, Mehdi, can we change the one of the issues that we had? Right. So, ideally, ये जो हम अभी कर रहे हैं यहाँ से copy करके paste कर रहे हैं ये हमारा पहले से project defined था and we knew कि कहाँ issue create होने वाला है and कहाँ हमें प्रोजेक्ट में चेंजेस करने बट आप लोग जब रियल वर्ल्ड प्रोजेक्ट्स देखोगे सो यू हैव टू फाइंड आउट कि ओके व्हाट एल्स कैन आई कंट्रीब्यूट हियर एंड देन यू हैव टू अकॉर्डिंगली डू ओके सो ऑल ऑफ यू कैन जस्ट डू वन थिंग आई एम नॉट एबल टू कॉपी द लिंक इन गिट बैश राइट क्लिक एंड देन पेस्ट सागर Okay, all of you have opened the repository in your system. Now, can all of you add one or two lines of code in that? Mehdi, can you share the code here so that they can copy paste if they want? Or the best way would be that you add your own code, which aligns to this project. Okay, once we add the code, we have forked, we have cloned, we have added our changes. Okay, so Mehdi, can you explain the next steps of the Git terminal? Balak, can you ask Mehdi to assign the issue? I can't hear you, Arsene. Mehdi has to be assigned the issue, right? Can you type it? Actually, I'm there on both meets, so it's the network. Okay. So the issues part that we told, once you fork and you clone, you should first ask the repository owner that, hey, this is an issue. Could you assign this issue to me? Or you can just communicate with the repository owner to tell him that, you know, I am working on these changes that you want to. So all of you can do that as well. Go to the issues tab, click on the issue you want to solve and write this statement and comment. All of you can do that. Go to the issues tab in your GitHub. So Harsimran has reacted with a thumbs up. So Mehdi can start working on it now. Okay. So the repository owner has told that you can start working. So accordingly, we will make the changes. Mehdi has already made the changes. Are all of you also commenting on the issues? Okay, so when you make changes to the someone else's repository, make sure that you follow certain etiquettes while you code. This is going to be read by someone else. So you give proper variable names and you write the proper comments so that people can understand. It's not a group project, right? Where we call our friend and say, okay, I've done the changes, you can also do. No, it's more on a higher level. So you need to know the basic etiquettes of how you contribute.
Can you please repeat issue part? Yes. So Mehdi, can you go to the GitHub page once? Okay, we've seen many issues. So when you, Vridhi, when you go to your repository, you will find the issues tab. Go there in the issues tab. And then you will see issues listed. You can comment on any issue that you want to solve. Click on the issue, comment on the issue that you want to solve, that hey, can I do this change? And the repository owner will then communicate with you. Now, in general scenarios, it does not happen that you ask and he gives. There is more communication that is involved. But here we will just restrict our communication to can you ask and we give the permission. Okay, now this is not a compulsory step, but it is a right etiquette that we follow. Okay, we first see the issues which the maintainer has written. We see the issues, if we decide whether or not we can solve that issue, and we ask the maintainer about it. Okay, I got to know about this issue. Can I solve it? And then you communicate with him. Okay, now that issue has been assigned to you, you go to your main file where actually you start, contributing. So you go to your main file and you add some code, you delete some code, whatever you think will make the repository a better version. So we have already added our code in our case. You can also do that. You can change some things. You can add new code. You can modify something. I'm not getting the issues tab. Dhanishta, did you get now? What changes are expected? See, currently, if you can just make a new helper function, that is also fine. If you want to just copy paste what we have given here, that will also work. Have all of you added your own code? So we can now create a pull request. I will keep a count as to how many are actually doing. Okay, we will begin with the next steps. Once we have added the code, okay, we see 81 folks. That is a good number. Still many people haven't done. I hope you do and you get back to us in case of any doubts. Okay, so once we have added our code that we actually, understood what is being there in this repository and what changes we want to do, now we will push it to our forked repo version. Now please understand there are two repositories available. One is the owner repository and one is your forked copy, right? So you have to push it to your forked version. So can we have that steps maybe? So you do git add dot. You have been doing that in the last session also. So you do git add dot, git commit, the same steps that we follow. You add, you commit, and you push to your forked version. Please remember your forked version. I think many of you, when you git push, you might get some error. Till commit, is everyone done? Have all of you committed your changes? Whatever one line, two line you had to add? Okay, cool. So now we will push the changes. If all of you are done pushing, then we can go to the next step. Can we have the GitHub post, please?
the current branch has no upstream branch. This is the error that you are getting. Jainam, can you do git push your URL? Just to clarify one thing, it might not happen that it's not able to push. So in that case, you can do git push minus u origin master, and by default the branch is master. We will cover the branching in the next session, so we'll get clear with that. And here, as you can see, this branch is now one commit ahead. Why? Because now we have pushed our code to this forked repo, which is one commit ahead, because we have added that centimeter to millimeter converter, which is now not there in this original repo from where we forked this one. Okay. Palak, continue. Okay, Nadi, can you show your GitHub page if you have pushed? So the pull request tab. Okay, are all of you here? Can you see this pull request button? Can you show the terminal again? Yes, Mehdi, can you show the terminal once again before we go on with this step? Tanishta, you added git add dot git commit and then you git push. For that git push, Jainam, one of the volunteers will solve your doubt on Slack. Okay, if all of you have pushed your changes, you can see this pull request button here. Click on that. We were working on undoing changes, so now we will have to change the repository. Yes. As I told before, this is something new. Okay, so we are now working on a different file. Now we'll have to change. Yes, we'll have to change it. So when you click on create pull request, you click on the green button, create pull request, and then you describe what all you have done. This is now again a way of talking to the maintainer. So you can describe whatever you have done. You have added a new line. You can comment, you can describe in detail. So this is important. This is the right etiquette that we follow, because we don't know whose repository is that, right? This is a very small version that we are showing. Can you please repeat the steps after committing the changes? Okay, after committing the changes, you have to push. And after pushing, you have to go to your GitHub page. You will see a pull request button there. Click on that and you will get this screen that we are showing right now. So after you give a description, you write a comment as to what you have done. You click on the final create pull request button. Yes. Mehdi, can you say that on?
Yeah, basically what I'm trying to say is, here I won't type this thing. Here I've mentioned that what I have added, but also you should mention, it's not necessary, but it's better that if you mention why have you added this PR and what value does it add to the project. It's just an etiquette. It's not something that you have to follow, but it becomes easy for the maintainer to review your code. Okay, so now we can create a pull request by clicking on this button. So as you can see, now I have submitted my pull request, and then Harsimran will accept that pull request. Just to mention again that I have described it, but not enough. Of course, it's not necessary, but you should describe it more. That means you should tell why have you done it, and if you have used any other dependencies, like in Python, if you have used any other libraries, so also mention that. It becomes easy for the maintainer to review it. Okay, so now I'll tell you, if all of you are done with creating the pull request, we will get back at 2:30 sharp again to continue with the session. If we begin at 2:30, we'll be running 30 minutes late as of now. Okay, so okay, for all of you who have doubts, please wait here, we will solve it. And for others who have completed the steps, you can go have lunch and then come back at 2:30 for the other sessions. And that link I will share in the general channel so that all of you can. Okay, and also a good news, we'll have one meet after this. We have a link created by a professor which will take care of 250 participants, so no need of two meets after we meet after break. I will share at 2:30, we meet sharp. We meet again, and I will share the link in the general channel. Those of you who have not yet created a pull request, stay back. We will do that now. For those who have completed, please join us back at 2:30. I had a doubt actually. Hello. Yeah, go ahead, Push. Okay, so like essentially, I had a question. Okay, what was it? Can I share my screen for a second to explain better? Give me a minute. I think, Palak, can we do that now or later? If you all want me to ask later, I'll ask later also. Yeah. Give me a minute. I'll just ask. Yeah, because that same screen cannot be shared in the next screen. So other participants won't understand what is going on. Just 2 minutes, Push. Okay, cool. Push, you can ask your doubt. Yes, you can share your screen. Is it visible now?
Can you all see my screen? Yes, we can see. Okay, so about last week, I had tried, you know, issue on the like the COC website. So they had opened a issue. Hello. So he did assign it to me. So I accidentally forked it after being assigned. So it's okay, right? Like it won't matter if I forked it before being assigned or after being assigned. Yes, yeah, it does not matter, Kush. It does not matter. You can fork it after being assigned. I've also done the same thing when I wanted to contribute to a repository. Okay. Okay, thanks. Hello, is anyone there? Hello, is anyone there? Are you talking about the mentors or us? The mentors. Haan, main hoon. Okay, can you just go over the whole process after the git push origin main command? I just joined them, sorry. Means I did not watch the previous videos.